أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. یہ سورة الفرقان مکی سورت ہے اور اس سورة مبارکہ میں 77 آیات بینات ہیں اور یہ سورہ مبارکہ مکی دور کے درمیانی زمانے میں نازل ہوئی ہے اور اس میں اللہ تبارک تعالیٰ کی توحید، رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رسالت اور آخرت اور خاص طور پر توحید اور رسالت سے متعلقہ اہم مضامین بیان کیے گئے ہیں اور رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رسالت پر ہونے والے جو شکوک اور شبہات اور مشرکین کی جانب سے اعتراضات تھے ان اعتراضات میں سے بعض کے تفصیلی اور بعض کے اجمالی جواب دیے گئے. ان اعتراضات کو نقل کر کے ان کے جوابات اللہ تبارک تعالیٰ نے ذکر فرمائے اور ان اعتراضات کے جوابات اس لیے دیے گئے تاکہ کوئی بھی رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رسالت اور آپ کی نبوت سے متعلق ذرہ سا بھی شبہ نہ کرے، کسی شک اور شبہ میں مبتلا نہ رہے. پھر یہ بات بھی ذہن نشین فرما لیجئے کہ اس سورہ مبارکہ کا جو مرکزی اور بنیادی اور اہم مضمون ہے وہ مضمون ہے تمام کی تمام برکات اللہ ہی کی جانب سے ہوتی ہے. اشیاء کے اندر، چیزوں کے اندر، مال کے اندر، دنیا میں، ہر شے میں جو بھی خیر و برکت آتی ہے وہ اللہ کے حکم، اللہ کے ارادے سے. اسی وجہ سے آغاز بھی اسی موضوع سے اور اسی خاص مضمون سے ہو رہا ہے، تبارک الذی نزل الفرقان، بابرکت ہے وہ ذات جس نے اتارا ہے الفرقان، فرقان کو. فرقان قرآن مجید کا ایک وصف ہے، صفت ہے قرآن مجید کی. جیسے قرآن مجید کی صفت حکیم ہے، قرآن مجید کی صفت مبین ہے، قرآن کریم کی صفت کریم ہے، مجید ہے، اسی طرح سے فرقان قرآن مجید کی ایک صفت ہے. اور فرقان فا را قاف، فرق. فرق اردو میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں، فرق کرنا، حق اور باطل میں فرق کرنے والا کلام.
और ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रिसालत की एक खुली दलील है। कैसे फ़र्क करने वाला कलाम, आप थोड़ा सा रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के माहौल और उस ज़माने का आप जायज़ा लीजिए कि जब कलाम कहने के बड़े बड़े माहिर मौजूद थे, नसर में भी नज़म में भी, और ऐसा कलाम कहते थे कि उनके कलामों की मिसाल आज तक दी जाती है, और जिनको अपने कलामों पर गुफ्तगू पर फ़ख्र होता था। कोई आदमी किसी अपने अक्रबा आयज़ा में से जो दुनिया से रुख्सत हो गया, उसकी मदह में जो कसीदा कहता था, उसको मिसाल के तौर पर पेश किया जाता था। कोई जंग हो गई, जंग के मौके पर किसी ने अपने रफ़ाक़ा की हौसला अफजाई और उनके अंदर तशजीह और बहादुरी को पैदा करने के लिए अशआर कहे, वो एक बतौर मिसाल के। रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर जब ये कलाम नाजिल किया गया, मैं आगे मज़ीद इसकी तफसील अर्ज़ करूँगा, तो ये कलाम हक और बातिल में फ़र्क करने वाला है कि तुम शेर को भी जानते हो, नसर को भी जानते हो, कहानत को भी जानते हो, ये तमाम की तमाम चीज़ें उस वक्त जो मरवज थी सबको तुम जानते हो, और कुरान मजीद के मुतालिक तुम्हें मानना पड़ेगा कि इसके अंदर तो ना कोई शेर है ना कहानत की बात है, ये ठीक ठीक साफ साफ बात करता है, गुज़िश्ता उम्मतों के हालात भी सुनाता है, तुम्हारे अंदर के जो हालात हैं, तुम्हारे दिल के अंदर के जो जज्बात हैं, वो जज्बात भी ये कभी लेकर आता है, उन जज्बात की कुरान मुकद्दस जो है उसकी भी तस्वीर बयान करता है कि तुमने ये सोचा, नबी के मुतालिक ये मंसूबा बनाया। मगीबात का इल्म ये भी देता है, आइंदा आने वाले जो हालात हैं उन हालात व अहवाल से मुतालिक भी पेशनगोया करता है। तो इसलिए ये हक और बातिल में फ़र्क करने वाला कलाम है। अब इसके नाजिल होने के बाद किसी किस्म के शक और शुबहे में तुम्हें मुबतला नहीं होना चाहिए। सुनिए, तबारकल्लज़ी नज़्ज़ल अल-फ़ुर्क़ान, बाबरकत है वो अल्लाह, वो पाक ज़ात बाबरकत है, अल्लज़ी नज़्ज़ल अल-फ़ुर्क़ान, जिसने फ़र्क करने वाली चीज़ को उतारा, हक और बातिल में फ़र्क करने वाला कलाम जिसने उतारा, आला अब्दी ही, किस पर उतारा, अपने बंदे पर, और आला अब्दी ही, यहाँ पर अब्दियत ये इजाफत हो रही है रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अल्लाह तबारक ताला की तरफ, कि अल्लाह ने अपने बंदे यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर कलाम उतारा। सब के सब अल्लाह के बंदे हैं, लेकिन यहाँ पर अब्दियत से मुराद वो बुलंद तरीन मकाम है अब्दियत का, बंदा होना, बंदा होना और आबिद बनकर रहना, किसी की बंदगी करने वाला और बंदगी करने में इंतहा को पहुँचने वाला, आजजी करने में इंतहा को पहुंचने वाला, अल्लाह की इबादत करने में इंतहा को पहुंचने वाला वो रसूल, उस पर अल्लाह पाक ने अपने कलाम को, फुरकान को उतारा है। क्यों उतारा, क्या मकसद है उतारने का, लियकून लिलआलमीन नज़ीरा, ताकि ये रसूल, ये नबी, ये बंदा हो जाए, लियकून ताकि ये हो जाए, लिलआलमीन सारे जहान वालों के लिए, नज़ीरन डराने वाला, उनको खबरदार करने वाला हो जाए, लिलआलमीन जहान वालों के लिए, क़्यामत तक आने वाले सारे इंसानों के लिए, ताकि ये रसूल हो। माना ये हुआ रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबुव्वत पर ये दलील है, लियकूना लिलआलमीन नज़ीरा, सारे जहानों के लिए क्या हो, ये नज़ीर हो। और नज़ीर का माना पहले भी कई बता चुका हूँ कि नज़ीर उसको कहते हैं कि जो डराता हो लेकिन शफ़क़त के साथ, मोहब्बत के साथ, जैसे माँ किसी ख़तरनाक अंजाम से अपनी औलादों को मुतनब्बेह करती है और बाखबर करती है, इसको कहा जाता है इंतज़ार, यह है इंतज़ार, इसको कहते हैं डराना। एक डराना वैसे चलते चलते कोई आदमी किसी दरिंदे से डर गया, वो अलग डर है, वो खौफ है, दुश्मन का डरना, दुश्मन से आदमी डरता है, वो एक खौफ है, वो एक अलग चीज़ है।
ये इंतज़ार इसके अंदर शफ़क़त का पहलू होता है कि ख़बरदार, लेकिन उर्दू में चूँकि इसका तर्जमा ही हम डराने से ही करते हैं, मतलब ये कि इंतज़ार ख़बरदार, इस ख़तरे से अपने आप को बचाओ, ये जहन्नम तुम्हारे सामने खड़ी है और उसकी हौलनाकी और उसके अज़ाब से अपने आप को बचा लो। तो अब सुनिए, तबारक अल्लज़ी नज़्ज़ल अल-फ़ुर्क़ान, बाबरकत है वो ज़ात जिसने कुरान मुक़द्दस को उतारा, अला अब्दी ही अपने बंदे पर, लियकूना लिलआलमीन नज़ीरा, ताकि वो बंदा हो जाए सारे जहान वालों के लिए नज़ीर बन जाए, अल्लज़ी लहू मुल्कु समावाति वल अर्द। ये उतारा किसने है, ये बड़ी अहम आयत है जो पूरी तौहीद की जामिया माने आयत है कि उस पाक परवरदिगार के जिसकी सल्तनत सिर्फ ज़मीनों में नहीं, आसमानों में भी जिसकी सल्तनत है, एक में नहीं सारे आसमानों में, अल्लदी लहू मुल्क समावात, के सारे आसमानों में उसकी सल्तनत है, वल अर्द और किस में, सारी ज़मीनों में उसकी सल्तनत है, उसकी बादशाहत है, उसकी हुक्मरानी है, उसी ही का हुक्म चलता है, इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, फैसला उसी का चलता है, हुक्म उसी का चलता है। और दूसरी खूबी, वलम यत्तखिज़ वलदन, वलम यत्तखिज़ वलदन, अच्छा आसमानों और जमीनों की सल्तनत उसी की है, तो क्या ऐसा है कि उसका कोई नायब, नहीं नहीं नहीं, वलम यत्तखिज़ वलदन, उसने औलाद का तसव्वुर ही नहीं रखा, अपने लिए औलाद को नहीं बनाया, वलम यत्तखिज़ वलदन, उसने किसी को अपना बेटा नहीं ठहराया, किसी को अपना बेटा नहीं बनाया, इसलिए कि आपसे अर्ज़ किया था, ये तफसील से मज़मून आ चुका है कि अल्लाह तबारक ताला के लिए बेटा मानने का मतलब क्या हुआ कि दूसरा माबूद मानना है। कैसे दूसरा माबूद मानना है, बड़ी तफसील से इस पर बहस हुई है सूरतुल कहफ़ के आगाज़ में, वहाँ तफसील से इसको सुन लिया जाए। वलम यकुल लहू शरीकुन, वलम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्क, अच्छा औलाद नहीं है तो क्या उसकी सल्तनत में, आसमानों ज़मीन की सल्तनत में क्या उसका कोई शरीक है, कोई उसका शराकत दार है, साझी है इस सल्तनत में, नहीं है, नहीं। وخلق كل شيء فقدره تقديرا, और मज़ीद ये कि وخلق كل شيء, नंबर एक आसमान व ज़मीन की हुकूमत उसकी, नंबर दो औलाद से पाक, नंबर तीन शरीक से पाक, नंबर चार وخلق كل شيء, और हर शय को उसने पैदा किया है, وخلق كل شيء, हर शय को उसी ही ने पैदा किया है। तो माना ये हुआ वफ़क़द्दरहु तकदीरा, हर शय को पैदा भी किया और हर शय की तकदीर भी उसने मुकर्रर फरमाई। तो अब ज़ेहन नशीन फरमाइए, आसमान और ज़मीन की सल्तनत उसी की, नंबर दो औलाद से पाक, नंबर तीन शरीक से पाक, नंबर चार हर शय का खालिक, नंबर पाँच तकदीर भी उसी की। ये पाँच की पाँच सिफात, ये पाँच की पाँच बातें अल्लाह ही के साथ ख़ास हैं, अल्लाह के अलावा किसी के साथ ये बातें ख़ास नहीं हैं। जिस तरह से ये पांच बातें अल्लाह के साथ ख़ास हैं, इसी तरह से मानना पड़ेगा कि अल्लाह तबारक ताला ही बंदगी के लायक है, उसी ही की बंदगी की जाए, उसके सिवा किसी और की न की जाए। बात समझे भाई, यहाँ दो बातों की थोड़ी सी वजाहत करता हूँ। وخلق كل شيء, हर शय को उसने पैदा किया, फ़क़द्दरहु तकदीरा, और हर शय को पैदा करने के बाद उसका अंदाज़ा भी उसने ख़ुद मुकर्रर किया। अब यहाँ इसका हम तर्जमा करते हैं, क़द्दरहु तकदीरा, हर शय को उसने अंदाज़े के साथ मुकर्रर किया, इसका मतलब तकदीर है अल्लाह की। माना ये हुआ हर शय को उसने पैदा भी किया और हर शय को ठीक ठीक हिसाब के साथ मुकर्रर फरमाया, ये तर्जमा भी आप इसका कर सकते हैं। फ़क़द्दरहु तकदीरा, हर शय को ठीक ठीक तकदीर के साथ, अंदाजे के साथ उसने मुकद्दर फरमाया। क्या मतलब, दुनिया में जितनी रोज़ी की ज़रूरत थी इतनी रोज़ी को उसने पैदा फरमाया, जितने हैवानात की ज़रूरत थी इतना उसने पैदा फरमाया, जितनी चाँद की रोशनी की इंसानों को ज़रूरत थी इतनी रोशनी उसने चाँद में रखी, सूरज की रोशनी की जितनी ज़रूरत थी इतनी रखी, उससे ज़्यादा मुज़र हो सकती है, उससे कम फ़ायदे नहीं हासिल हो सकते, सितारों की रोशनी जितनी उसने रखी है यही उसकी तकदीर है, इससे ज़्यादा मुफीद नहीं है, इससे कम मुफीद नहीं है, हर हर शय के अंदर जो फ़ायदा उसने रखा ये उसके निज़ाम के मुताबिक है। नहीं समझे,
किसी भी चीज का निजाम, किसी भी चीज का फायदा या किसी भी चीज के अंदर जो रखी गई मसलहत, किसी भी चीज के अंदर जो पैदा किया गया नुकसान, वो उसकी तकदीर के फैसले से बाहर नहीं है। एक आदमी जिंदगी के अंदर बीमार हुआ, ठीक है जी, बीमार हुआ, अब वो जितनी मर्तबा भी बीमार हुआ, ये सब अल्लाह के इरादे और अल्लाह के फैसले से हुआ। और इसके लिए कौन सी बीमारी पर कौन सी दवा इसके लिए शिफा का जरिया बनेगी, अल्लाह तबारक ताला की तकदीर का ये फैसला है। कोई मामला ऐसा नहीं है कि वो बिला तकदीर हो। इसलिए सूरतुल हिजर में आई है बात, वइन मिन शैइन इल्ला इंदना खज़ाइनु वमा नुनज़िलुहु इल्ला बिक़दरिन मालूम। हर शय के खजाने हमारे पास हैं और हम जितना ज़रूरत पड़ती है, जितनी ज़रूरत होती है, इतना हम हर शय को उतारते हैं। तो ये अल्लाह का निज़ाम है, ये है तकदीर। तख्लीक भी अल्लाह की और तकदीर भी अल्लाह की और तदवीर भी अल्लाह की। हम तदवीरें करते हैं अपनी मसलहत के लिए, अपने आप को नफ़ा पहुँचाने के लिए, ज़रर से बचने के लिए हम तदबीरें करते हैं, लेकिन हमारी तदबीरें नाक़िस। जब तक अल्लाह की तदबीर उसमें मौसर बिज़ात न हो, तो हमारी तदबीरें धरी की धरी रह जाती हैं, नाकारा ही रह जाती हैं। इसलिए ये समझना चाहिए। और ये वो आयत करीमा है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आयत मुबारका को अपने बच्चों को सिखाया करते थे। जब बच्चे बोलने लगते थे तो आप अलैहिस्सलाम और सहाबा इकराम इस आयत को सिखाते थे, अल्लज़ी लहू मुल्कु समावाति वल अर्द वलम यत्तखिज़ वलदा वलम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्क व खलक़ कुल्ल शैइन फ़क़द्दरहू तक़दीरा। ये क्या है? ये अल्लाह का तआरुफ़ है ना, ये अल्लाह का तआरुफ़ है। तो ये इशारा इस बात की तरफ है कि हमें अपने बच्चों को इस तरह से अल्लाह की तौहीद और अल्लाह की वहदानियत सिखानी चाहिए। वत्तखदू मिन दूनिही आलिहतन, और इन लोगों ने बना लिया है अल्लाह के सिवा औरों को माबूद, ला यखलुकून शैअन, जिनको इन्होंने माबूद बनाया है, ला यखलुकून शैअन, उन माबूदों ने कुछ भी पैदा नहीं किया। तो माबूद तो वो होता है जो क्या होता है, पैदा करने वाला होता है, जो खालिक होता है। और जिनको इन ये लोग माबूद बना रहे हैं, उन्होंने कुछ भी नहीं पैदा किया। नंबर दो, वहुम युखलकून, और वो खुद तो पैदा हुए हुए हैं, मखलूक हैं, जिनको इन्होंने माबूद बनाया है, कोई पत्थर से बना हुआ है, कोई सोने से, चांदी से, या कुछ भी हो, चाहे सूरज को माबूद बनाया है, चांद को माबूद बनाया है, सितारों को माबूद बनाया है, दरख्त को माबूद बनाया है, देवी को माबूद बनाया है, देवता को माबूद बना, जिसको भी बनाया है, वो सब की सब क्या है, मखलूकात तो है ना, पैदा की हुई चीज़ें। और इन मखलूकात ने कुछ आगे पैदा नहीं किया। बात समझे? तो ऐसी ज़ात जो कि खालिक भी न हो और जो मखलूक हो, वो माबूद बनने के लायक कैसे हो सकती है? जिसको तुम पूजते हो, नंबर एक वो खालिक भी नहीं है, नंबर दो वो खुद क्या है, मखलूक है। तो कैसे तुम ऐसे को ऐसों को पूजते हो? तुम्हारी तरह की वो मखलूक है। तुम्हें समझ में इतनी बात नहीं आती कि खालिक तो, माबूद तो वो होता है जो खालिक होता है, नंबर दो माबूद वो होता है उसका कोई शरीक नहीं होता, नंबर तीन माबूद वो होता है, सल्तनत सारी उसी की होती है, नंबर चार माबूद वो होता है जो औलाद से पाक होता है, और नंबर पांच माबूद वो होता है जो नफे और नुकसान का मालिक होता है। अब सुनिएगा, फरमाया वत्तखदू मिन दूनिही आलिहतन, और इन्होंने ठहराया है अल्लाह के सिवा औरों को माबूद, ला यखलकून शैअन, उन औरों ने कुछ शय भी नहीं पैदा की, और वहुम युखलकून, और वो खुद क्या है, पैदा हुए हुए हैं, मखलूक हैं। देखो लफ्ज़ों को समझिएगा, यखलुकून उन्होंने पैदा नहीं किया, ला यखलुकून उन्होंने पैदा नहीं किया, युखलकून वो पैदा हुए हुए हैं, वो मखलूक हैं। और अगर आप यूं तर्जमा कर सकते हैं तो ठीक है, ला यखलुकून शैअन, किसी भी चीज़ के वो खालिक नहीं हैं। ला यखलुकून शैअन का तर्जमा क्या कर रहा हूँ, किसी भी शय के वो खालिक नहीं हैं। वहुम युखलकून, वो खुद क्या हैं, मखलूक हैं। ये तर्जमा कर सकते हैं।
मजीद क्या है, लायम लिकून अल अनफुसहिम, और वो मालिक नहीं है ले अनफुसहिम अपनी जात के लिए, जर्रन किसी नुकसान को दूर करने के मालिक नहीं है, वला नफ़अन न किसी नफ़े को ले हासिल करने के मालिक हैं, और मजीद क्या, ला यमलिकून मौतन वो मौत के मालिक नहीं है, मारने के मालिक नहीं है, वला हयातन और न जिंदगी बख्शने के वो क्या है मालिक हैं, वला नुशूरन और न वो मौत के बाद उठाए जाने की ताकत रखते हैं, ना तो मौत के बाद उठाने की ताकत रखते हैं, दूसरों को पैदा करने की ताकत नहीं रखते। तो बताओ जो खालिक नहीं है, जो नंबर दो खुद मखलूक है, नंबर तीन नफ़े और नुकसान का मालिक नहीं, नंबर चार मौत और हयात का मालिक नहीं, नंबर पाँच मरने के बाद उठाने की ताकत नहीं उसमें, तो उसको कैसे तुम माबूद मानते हो? किस तरह से तौहीद साबित की जा रही है और इन बातिल माबूदों को किस तरह से कुरान रद्द करता है, गौर कीजिए। इसके बाद ये मज़मून था तौहीद का, अब रिसालत पर आई बात सुनिए। वकाल अल्लदीन कफरु, और कहा उन लोगों ने जिन्होंने कुफर किया, सुनो आयत को, समझो, समझने की कोशिश करो। हर आयत माकबल के साथ जुड़ी हुई है, मरबूत है, ऐसे जिस तरह से एक लड़ी के अंदर मोती परोए हुए होते हैं, इस तरह से एक एक आयत परोई हुई है। ये बेरब्त कलाम नहीं है। तौहीद का मजमून मुकम्मल हुआ, अब रिसालत का। रिसालत के मुतालिक तुम्हें शुबहा है, पहले तौहीद के मुतालिक शुबहा था, जवाब दे दिया। हम इनकी वो कह देते हैं, हम इनकी पूजा इसलिए करते हैं कि इनकी पूजा करने से, इनके सामने सजदा करने से, इनके सामने नजर न्याज देने से हमारे माल में बरकत आती है। तो कहा तबारक अल्लज़ी नज़ल अल-फ़ुर्क़ान, बरकतें तो वो पाक परवरदिगार देता है जिसने कुरान को उतारा है। कैसी बातें तुम करते हो, बात समझे भाई? ये कहते हैं कि ये किसी नफ़े के मालिक हैं। कहा अल्लज़ी लहू मुल्कु समावात, आसमान और ज़मीन की सारी मिल्कियतें तो अल्लाह के पास हैं, इसलिए हम इनको पूछते हैं, मलाइका को पूछते हैं, ये बनातुल्ला हैं, अल्लाह की बेटियां हैं। फरमाया लम यत्तखिद वलदन, आप ज़रा पीछे देखिए, नहीं, अल्लाह ने औलाद तो बनाई ही नहीं है, इसलिए हम इनको पूछते हैं कि जनाब ये अल्लाह के शुरका हैं, साझी हैं, काम में शरीक हैं। फरमाया वलम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्क, तो फिर क्यों पूछते हो? अच्छा, शायद इसलिए पूछते हैं वह खलक अकुल्ल शई के, इनमें से कोई खालिक हो, का नहीं, सारा अल्लाह ने बनाया। अच्छा, शायद इसलिए पूछते हैं कि जनाब इनमें से कोई किसी तकदीर का मालिक हो, नहीं, फ़कद्दरहु तकदीरा, तकदीर भी उसी की। फिर वत्तखदु मिन दूनी आलिहतन ला यखलुकून, जब ये सब बातें अल्लाह के लिए हैं तो फिर ऐसों को माबूद बनाए फिरते हैं जिन्होंने कुछ पैदा नहीं किया। नंबर दो वो खुद मखलूक है, नंबर तीन वो नफ़े के मालिक नहीं, नुकसान के मालिक नहीं, नंबर चार जिंदगी और हयात के मालिक नहीं, नंबर पाँच मरने के बाद उठाने की सलाहियत उनके अंदर नहीं है, और जनाब किसी को उठा नहीं सकते, तो फिर क्या बात हुई? अब रिसालत पर आई बात, देखो वक़ालल्लज़ीन कफरू, और कहते हैं वो लोग जिन्होंने कुफर किया, उन्होंने कहा इन हाजा, कुरान के बारे में, इन हाजा इल्ला इफ्कुन, बात समझे भाई, नहीं है मगर इफ्कुन, ये कुरान क्या है, झूठ है, इफ्तराहु, इस शख्स ने अपनी तरफ से गढ़ लिया है। किसने? मोहम्मद रसूलुल्लाह ने। अल्लाह अकबर, सुनिएगा। वआनहु अलैहि कौमुन आखरून, और मदद की है इस पर और कौम ने भी, इसने अपनी तरफ से गढ़ लिया और औरों ने भी इस पर क्या है, मदद किया। कौमन आखरून, दूसरी कौमों ने मदद की, दूसरी कौमों ने मदद किया से मुराद यह है कुछ अहले किताब आते हैं उसके पास, यहूदी आते हैं, नसरानी आते हैं, वो इसको इस किस्म का कलाम बता के चले जाते हैं। फहिया तुमला अलैहि बुकरतन व असीला, सुनिए, फहिया तुमला अलैहि, तो नहीं, फकत जाओ जुल्म वजूरा, अब क्या जवाब दिया, इतना कि भाई ये तो बिल्कुल जुल्म और सरासर झूठ की बात कहते हैं। अब सुनिए, एतराज किया था, मेरी तरफ देखें कि ये कुरान मुकद्दस इस शख्स ने खुद गढ़ा है, ये क्या करता है, ये रातों को बैठकर लंबी लंबी रातें जो ये बैठता है, ये बैठकर उसको बनाता है और गढ़ता है, ठीक है। फिर लोगों ने कहा कि भाई ये कैसे गढ़ सकता है,
जिंदगी में ना तो इसने शेर कोई कहा नहीं, नहीं समझे बात। जिंदगी में इस शख्स ने कोई शेर तो कहा नहीं। एक तो वो आदमी होता है जो शायर होता है, तखय्युल पेश करता है, सारी रात बैठ के सोचता है, 4 घंटे बैठ के सोचे, सोचने के बाद कोई नतीजा निकाल के लाए। तो ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुतालिक तुम ये बात कहते हो, ये तो क्या है, शेर तो इसने कभी नहीं कहा। नंबर दो, मक्का से बाहर तो निकला नहीं कि कहीं से जाके सीख के आया हो। बचपन में गया था, शाम का सफर हुआ था, बहीरा राहिब के पास से होके आया था। तो वो बचपन का जमाना था, भला उस जमाने के अंदर या जवानी का जमाना, एक सफर बचपन का था 10 साल का, दूसरा सफर था 23-24 साल 25 साल की उम्र का सफर था। उस जमाने में उसने एक सफर में इतना कुछ इसको सिखा दिया, और आज 40 साल के बाद 45 साल हो गए हैं, आपकी उम्र 40 साल में नबूवत मिली, 5-6 साल और गुजर गए, आज वो कलाम कह रहा है, ये कैसी बातें करते हो तुम। तो खुद एक दूसरे की तकजीब करते, नहीं यार ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता। अच्छा फिर क्या है मसला, ये है कि इसके पास कुछ लोग आते हैं और वो रोजाना रात को बैठकर इसके साथ क्या करते, कलाम करते हैं, इसको सिखाते हैं, ये बात हम फैलाते हैं जी। तो कुरान ने कैसा नोटिस लिया, एक होता है ना कोई एतराज वजनी होता है, ठोस एतराज, तो उसका जवाब तहकीकी दिया जाता है कि नहीं आप ये गलत समझे, ये समझे, ये समझे, ये समझे। और जब ऐसा एतराज होता है कि अगला भी समझ, एतराज करने वाला भी समझ रहा होता है कि मैं गलत कह रहा हूं, तो उसके एतराज से नजरअंदाज कर देना यही जवाब है। नहीं समझे बात। एक आदमी एतराज कर रहा है, और कैसा एतराज कर रहा है आप जानते हैं कि ये कैसा एतराज है, इसको खुद भी पता है कि मैं क्या कर रहा हूं, गलत कह रहा हूं, झूठ बोल रहा हूं, उसको खुद भी अंदाजा है झूठ बोल रहा हूं, तो फिर आप उसके एतराज का जवाब न दें, नजरअंदाज करके आगे चले जाएं, यही जवाब काफी है उसके लिए। नहीं समझे बात। जब ये बात तय थी कि भाई मक्का में ये आदमी मक्का से बाहर तो निकला नहीं कि किसी ने इसको सिखाया हो, नंबर दो इतना बड़ा साहिब माल भी नहीं है, कोई पढ़ा लिखा खानदान हो वो भी नहीं है, ऐसा भी नहीं है कि कोई बड़ा साहिब माल हो तो इसने अपने, इसके बाप दादा मौजूद हों और उन्होंने इसकी तरबियत और तालीम के लिए कोई पैसा लगाया हो और दूसरों को उन्होंने कहा हो कि इसको सिखाओ, ऐसा भी नहीं है। तंग दस्ती की जिंदगी थी ना, फकर की जिंदगी गुजर रही थी। और मजीद ये आखिरी वाला जो हरबा था कि ये हो सकता है कि रात रात को कोई यहूदी आदमी आता हो इसके पास और आके सिखाता हो, तो इसका जवाब भी है कि भाई यहूदी आता हो तो तुम वहां बिलाल जो जो है अहद अहद कहने वाले हैं, सारा दिन उनको रेत पर लिटाए रखते हो, खब्बाब को अजियत दे रहे हो रजी अल्लाह अन्हुम को, सुहेब को, अम्मार को, फुलां को, फुलां को, फुलां को, मक्का का कौन सा घर है जो तुमसे ढका छुपा हुआ है, तुम जानते नहीं हो यहाँ कौन कौन रहता है, और जो रहते हैं उनकी सलाहियतें क्या हैं तुम जानते नहीं हो, और अगर बाहर का कोई आदमी आकर मोहम्मद के घर में इसको रात को सिखाता है तो तुम छापा नहीं मार सकते हो, सारे काम तो तुम्हारे अख्तियार के हैं, हुकूमत तुम्हारी, इख्तदार तुम्हारा, इख्तियार तुम्हारा। जब ये सारी चीजें बेकार हैं, ऐसा मतलब ये है कि इस मक्का की सरजमीन में पर भी कोई नहीं मार सकता तुम्हारे हुक्म और इजाजत के बगैर, ऐसा तुम्हारा होल्ड और इख्तियार है, तो फिर ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि बाहर से एक ताकत आकर इसको फसी बलीग कलाम सिखा कर जाती हो और वो ऐसा शानदार कलाम सिखाती हो कि तुम उस कलाम की मिसाल नहीं ला सकते हो। तो इसलिए कुरान ने क्या जवाब दिया, फकद जाओ जुल्मन वजूरा, जुल्म की बात करते हैं झूठ की बात कहते हैं, जुल्म की बात कहते हैं झूठ की बात कहते हैं, बस इतना जवाब काफी। बात समझे भाई। अगली बात, वकालू, दूसरा एतराज ये करते हैं, कहते हैं असातीरुल अव्वलीन, भाई ये गुज़िश्ता लोगों की कहानियां हैं, जब कौम आद का तज़किरा आता है, कौम समूद का तज़किरा आता है, कौम नूह का तज़किरा आता है, कौम शुएब का तज़किरा आता है, कौम लूत का तज़किरा आता है अलैहिमुस्सलाम, जब इन अंबिया के तज़किरे आते हैं तो क्या कहते हैं, ये तो भाई पिछलों की कहानियां हैं। इक्ततबहा, ये
लिखता है खुद फही अतुमला अलैहि बुकरतन व असीला, और ये लिखता है और कोई आकर इसको लिखवाता है, इमला कराता है इसको, तो फही अतुमला अलैहि बुकरतन व असीला, उस इबारत को बहुत अच्छे सांचे में डालकर सुबह शाम इसके सामने वो इबारत पेश की जाती है। गुज़िश्ता कुछ लड़का कोई आता होगा गुज़िश्ता कौमों का, कुल कह दीजिए अनजलहू, नहीं इसका जवाब ये है अनजलहू, इस कुरान को आहिस्ता आहिस्ता उतारा है। अनजला का तर्जमे में क्या कर रहा हूं, इसको उतारा है उस पाक परवरदिगार ने, अल्लज़ी यालमु सिर्रा, जो जानता है असिर्रा, किस चीज को जानता है, जो पोशीदा चीजों को आसमानों में और जमीनों में जानता है, इन्नहू काना गफूरर रहीमा, वो बख्शने वाला मेहरबान है। अच्छा जब वो जानता है तो सवाल यह कि इस किस्म के बकवासात करते हैं रिसालत के मुतालिक कुरान के मुतालिक, उनको अजाब क्यों नहीं देता, कहा गफूर बख्शने वाला मेहरबान है, वो रहीम है, वो तोबा की मोहलत देता है। बात समझे भाई, तो ये बीच में दो एतराज थे ये कुरान के मुतालिक थे, वकालू वकालल्लज़ीन कफरु इन हादा, कि ये कुरान घड़ा हुआ है, और नंबर दो गुज़िश्ता लोगों की क्या है कहानियां हैं। दो बातें ये क्या थे एतराजात, किससे मुतालिक थे। अब आगे आइए, ये अगला आने वाला एतराज ये रिसालत के मुतालिक, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत के मुतालिक, क्या वकालू कहते हैं माल हादर रसूल, ये कैसे रसूल हो सकता है, क्यों या कुलुत्वाम, ये तो खाने खाता है, ओ यमशी फिल अस्वाख, ये तो बाजारों में जाता है, तो भाई रसूल ऐसे थोड़ी होता है, ये तो खाना खाता है बाजार जाता है, इसको तो हवाइज और जरूरियात हमारी तरह की है, ये कैसे हो सकता है। लौला उन्ज़िला अलैहि मलक, अगर ये रसूल होता तो कोई फरिश्ता हमें नजर आता है इसके साथ, क्यों फरिश्ता नहीं आता, फयकून माऊ नजीरा, और वो फरिश्ता मिलकर इसके साथ मददगार बनता और वो भी डराता, औ युल्का इलैहि कंज़ुन, या गैबी तौर पर कोई खजाना इस पर खोल दिया जाता, ये तो मालदार होता, ये तो फकीर आदमी है, औ तकून लहू जन्ना, या इसके लिए कोई बाग होता, कम अज कम माश का कोई जरिया तो होता, माश का जरिया भी नहीं है, ऐसा कोई बागीचा होता सरसब्ज और शादाब होता, या कुलु मिन्हा, जिससे ये खा रहा होता। तो भाई इसको हम किस तरह से रसूल माने, नंबर एक बाजारों में जाता है, जरूरियात इसको लगती हैं, बीवी बच्चे जिसके हैं, इसी तरह से जनाब फरिश्ता इसके पास नहीं आता, खजाना इसके पास नहीं है, बागीचा इसके पास नहीं है, कैसे हम माने। कहना ये चाह रहे थे कि हमारे यहाँ मक्का की सरजमीन में कितने लोग ऐसे हैं जो इससे ज्यादा मालदार भी हैं, इससे ज्यादा हैसियत वाले भी हैं, उनको रसूल क्यों नहीं अल्लाह ने बनाया। वकाल ज़ालिमून इन तत्तबिउन इल्ला रजुलन मसहूरा, इन सब बातों के बाद ये ज़ालिम यूँ कहते थे, एक दूसरे से ये कहते थे कि जब ये नबी नहीं है तो अब जो इसके पीछे चल रहा है माज़ अल्लाह सुम्मा माज़ अल्लाह, कहा जाएगा कि ये किसी मसहूर जिस पर जादू किया गया है उसकी इत्तिबा कर रहा। गोया के सैयदना अबूबकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु को कहते थे ये इत्तिबा कर रहा है मोहम्मद की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और मोहम्मद पर जादू हुआ हुआ है, जादू किसी ने करके उसका दिमाग खराब कर दिया, माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला। इस किस्म की बेहूदा बातें थी, या तो इस पर किसी ने जादू कर दिया, या ये मजनून हो गया, या ये है कि जनाब ये हमारे आलिहा को बुरा भला कहता है तो उसमें से किसी की बुराई इसको लग गई, किसी की बददुआ इसको लग गई है, इसलिए ये बहकी बहकी बातें करता है। तो होता ये है कि जब कोई आदमी 100% सच और दुरुस्त बात कह रहा होता है ना, बात समझ में आ रही है, साफ सच और दुरुस्त बात, लेकिन सामने जब सच और दुरुस्त सुनने की सलाहियत नहीं होती तो उसको सच भी कहते हैं कड़वा लगता है, होता है कि नहीं होता है, उसको सच भी कड़वा लगता है, इसलिए कि मिजाज जो खराब हो गया, इसलिए वो कहते हैं एक भंगी कहीं से जा रहा था तो जाते जाते उसने एक इत्र वाले की दुकान के पास से गुजरा, जैसे ही उसको खुशबू चढ़ी तो बेहोश हो गया, बेहोश हो गया, सारे दौड़े आए, भाई आदमी गिर गया, कोई पानी डाल रहा है, कोई क्या कर रहा है, कोई हाथ दबा रहा है, पैर दबा रहा है। अच्छा भाई एक उसी की जिन्स का एक और भंगी वहां से आया
तो उसने देखा ये बेहोश पड़ा हुआ है, इत्र की दुकान के सामने है। तो उसने कहीं से गिलास उठाई, उसके नाक के सामने रखी, तो वो होश में आ गया। क्यों भाई? वो फितरत जो खराब हुई है। तो इसी तरह से मिसाल के तौर पर जिसकी फितरत खराब हो जाती है उसको अच्छी चीज नहीं सूझती। हमारा समझ में नहीं आई? बीमार है एक आदमी, दुनियावी जिस्मानी बीमारियों में आप नहीं देखते हो, एक आदमी बीमार है, मैदे का खराब है, उसको आप ताकतवर मुकवी गिजाएं खिलाओ खिलाओ खिलाओ, क्या फायदा उसको? वो है ही जो बीमार। पहले उसकी बीमारी की तो का इलाज तो करो ना, उसके बाद मुकवी खिलाइएगा उसको, ताकतवर गिजाएं उसको दीजिएगा। तो इनकी फितरत सलीमा ही खराब है। तो ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ क्या कहते थे? ये मशहूर है, इस पर जादू हुआ हुआ है, ये मजनून है, ये दीवाना है। आगे देखिए जवाब, सुभान अल्लाह, उन्जुर ए नबी, आप भी देखिए, कई फजरबू लकल अमसाल, किस किस्म की बेहुदा बातें आपके बारे में कहते हैं। अल्लाह अकबर, किस किस्म की बेहुदा बातें आपके बारे में कहते हैं। और ये कहकर फजल्लू, गुमराह हो गए, फला यस्ततीउन सबीला, कोई रास्ता नहीं पाएंगे हिदायत का। अल्लाह अकबर, बात समझ में आ गई भाई? अच्छा, यहां पर तो इतना कह दिया, रसूलुल्लाह को तसल्ली दी, अब उन बातों के जवाब आहिस्ता आहिस्ता आ रहे हैं। एक सवाल ये था ना कि ये रसूल बाजारों में खाता पीता है, ये कैसा रसूल है? इसका जवाब आगे आएगा। अच्छा, इसी तरह से ये कि जनाब फरिश्ता क्यों नहीं है, आगे बात आएगी। अच्छा, इसके पास खजाने हों या बागात हों, इसका जवाब आ रहा है, तबारकल्लज़ी इंशा, बाबरकत है वो जात, अल्लाह तबारक ताला सारी बरकतें उसके पास हैं, इंशा अगर वो चाहता तो क्या करता, जअललका खैर मिन ज़ालिका, अल्लाह पाक बना देता इससे ज्यादा बेहतर आपके लिए। यानी ये कहते हैं ना कि आपके लिए एक बागीचा हो, अगर अल्लाह चाहता तो एक बागीचा क्या, पूरे सरजमीन मक्का को अल्लाह पाक आपके लिए बाग बना देता, मक्का के सारे पहाड़ों को आपके लिए सोना बना देता, खजाने उगलते पहाड़ वहां से। आप अल्लाह के लिए क्या मुश्किल है? अगर अल्लाह चाहता आपके लिए बना देता इससे ज्यादा बेहतर जन्नात, इन ऐसे बागात जिनके नीचे से नहरें बह रही होती, वयजअल का कसूरा, और आपके लिए एक नहीं कई महलात अल्लाह पाक बना सकता था। बात समझे भाई? बल कज़्ज़बू बिस्सा, अच्छा अगर ऐसा बना दे तो फिर क्या होगा? अगर अल्लाह तबारक ताला आपके लिए इतने बागात बना दे जैसे ये मुतालबा कर रहे हैं, अगर अल्लाह तबारक ताला आपके साथ फरिश्ता उतार दे, इसकी जवाब आगे आएगा, तो फिर क्या होगा? मानना इन्होंने फिर भी नहीं है। बात समझे भाई? मानना इन्होंने फिर भी नहीं है। तो ये रिसालत पर होने वाले एतराजात याद रखिएगा, आगे जवाब आएंगे एक एक करके। एक एक सवाल ये था कि ये खाता पीता क्यों है, दूसरा सवाल किया था फरिश्ता क्यों नहीं आता, तीसरा सवाल किया था खजाने इसके पास क्यों नहीं है, चौथा सवाल किया था कोई बागीचा क्यों नहीं है। ये हर एक के जवाब आगे आ रहे हैं, देखिएगा। बाग का जवाब तो ये आ गया, बल कज़्ज़बू बिस्साअति वअअतदना लिमन कज़्ज़बा बिस्साअति सईरा, बात ये नहीं है कि मुतालबात के आने के बाद ये मान लेंगे, नहीं नहीं, बल कज़्ज़बू बिस्साअ, ये तो आखिरत के झुटलाने वाले, ये सारी निशानियां हम दिखा सकते हैं लेकिन फिर भी इन्होंने नहीं मानना। वअअतदना लिमन कज़्ज़बा बिस्साअति सईरा, और हमने तैयार करके रखा है जो जुटलाने वाला है उसके लिए हमने तैयार करके रखा है, सईरन देखती हुई आग को, इदा रअतहुम मिन मकानिन बईदिन, जब उस आग को देखेंगे दूर से, समिउ लहा तगय्युज़न व ज़फ़ीरा, ये सुनेंगे उस आग की तगय्युज़ को सुनेंगे, तगय्युज़ जंजलाना, चीखना, धाड़ना, ज़फ़ीरन चिल्लाना, ज़फ़ीर कहते हैं बहुत चीखो पुकार, और तकादु तमय्यज़ु मिनल ग़ैज़, सूरतुल मुल्क में जहन्नम को देखेंगे नजर यूं आएगी जैसे फट जाएगी। किसी आदमी को गुस्सा आ जाता है, शदीद तरीन गुस्सा आ जाता है, तो क्या होता है, चेहरा उसका सुर्ख हो जाता है, पसीना आ जाता है, ऐसा लगता है जैसे फट जाएगा गुस्से में। इसी तरह से जहन्नम को गुस्सा और गजब होगा, इसलिए कि अल्लाह तबारक ताला के गजब और गुस्से का मजहर और निशानी है जहन्नम। वइदा उल्कु मिन्हा मकानन दय्यिकन मुकर्रनीन, और जब उनको दाखिल किया जाएगा, मिन्हा जहन्नम के अंदर दाखिल किया जाएगा, मकानन दय्यिकन तंग जगह पर, तंग जगह पर डाले जाएंगे। तंग जगह पर क्यों डाले जाएंगे? देखो
जहन्नम तो इतनी बड़ी इतनी बड़ी, सारे के सारे इंसान चले जाने के बाद भी वो कहेगी, अल्लाह पूछेगा हल इम तलाती, भर गई हो? वो कहेगी हल मिन मजीद, नहीं मेरा पेट नहीं भरा, और ले आओ। और एक जहन्नमी के जिस्म को बढ़ाया जाएगा, कितना बढ़ाया जाएगा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक आदमी के गिरसुल काफिरे, काफिर की जो डाढ़ है वो ओहद पहाड़ जितनी बड़ी होगी। जब दाढ़ इतनी बड़ी है तो इसी मुनासबत से उसका जिस्म बड़ा हुआ होगा, और ये जिस्म फैला दिया जाएगा, क्यों? ताकि अजाब ज्यादा हो, ताकि अजाब ज्यादा हो, इसलिए जिस्म को फैला दिया जाएगा। इसके बावजूद भी जब इतने बड़े बड़े जिसामत के मालिक होकर जहन्नम में डाले जाएंगे तो फिर तंग जगह में डाले जाएंगे, इसलिए कि एक ऊपर से गर्मी, शिद्दत, हरारत, और फिर जब मजमा ज्यादा हो तो घुटन तो होती है ना, तो घुटन का अजाब अलग, आग का अजाब अलग, भूख का अजाब अलग, ये सब अजाब जहन्नम है। वइदा उल्कु मिन्हा मकानन दय्यिकम मुकर्रनीन, और जब डाल दिए जाएंगे जहन्नम के अंदर तंग जगह पर, मुकर्रनीन जकड़े हुए जंजीरों में, दाउ हुनालिका सुबूरा, वहां पर पुकारेंगे सुबूरन, मौत को पुकारेंगे, मौत मौत मौत, और यानी मर जाए जान छूटे। जवाब आएगा ला तदउ अल्यौम सुबूरन वाहिदा, मत पुकारो आज के दिन एक मौत को, वदउ सुबूरन कसीरा, बहुत सारी मौतों को पुकारो, लेकिन मौत ने नहीं आना। कुल कह दीजिए अदाली का खैर, अब देखो जब जहन्नम का तस्करा आता है तो साथ जन्नत का तस्करा भी कुरान करता है मुख्तलिफ अंदाजों से। अब यहां जहन्नम के अजाबों का तस्करा आया, अब सुनिए जन्नत का मुख्तसर। कुल कह दीजिए अदाली का खैर, क्या ये जहन्नम जिसके अजाबों का तस्करा हमने किया है ये बेहतर है, अम जन्नतुल खुल्द, या वो हमेशा वाली जन्नत, अल्लती वुईदल मुत्तकून, जिसका मुत्तकियों से वादा किया गया, कानत लहुम जज़ाअन व मसीरा, ये इनका बदला है और बेहतरीन ठकाना होगा। और मजीद किया लहुम फीहा मा यशाउन, अरे क्या देंगे? जो चाहेंगे देंगे, नहीं समझे? जन्नत में क्या देंगे इनको? जो ये चाहेंगे, लहुम उनको के लिए होगा, फीहा जन्नत में, मा यशाउन जो चाहेंगे, कान अला रब्बिका वादम मसूला, ये तेरे परवरदिगार के जिम्मे वादा है, ये पूरा करेगा अल्लाह। वयौम यहशुरुहुम वमा यअबुदून मिन दूनिल्लाह, और वो वक्त आने वाला है जिस दिन अल्लाह पाक इन सबको जमा करेगा, वमा यअबुदून यहशुरुहुम, उनको जमा करेगा, किन को? अल्लाह तबारक ताला के अलावा औरों को पूजने वालों को जमा करेगा, यानी गैरों की पूजा करने वालों को, मुशरिकों को जमा करेगा, और किसको? वमा यअबुदून मिन दूनिल्लाह, और जिनकी वो बंदगी करते थे अल्लाह के सिवा, उन सब को जमा करेगा। ईसा अलैहिस्सलाम को जिन्होंने इलाह माना, अल्लाह तबारक ताला ईसा अलैहिस्सलाम को भी ले आएंगे। अल्लाह पाक पूछेगा ईसा अलैहिस्सलाम से, अअंत कुलता लिन्नास, तूने कहा था लोगों को, इत्तखज़ूनी व उम्मिया इलाही मिन दूनिल्लाह, के मुझे और मेरी माँ मरियम को माबूद बनाओ, ए ईसा तूने कहा था? कौल सुबहानक, ए अल्लाह तू पाक, तू तो शिर्क से पाक है, ए अल्लाह तू शिर्क से पाक है, मा कुल्तु लहुम इल्ला मा अमरतनी बिही, मैंने तो वो बात कही थी जिसका तूने मुझे हुक्म दिया था, फलम्मा तवफ्फैतनी कुंत अंतर रकीब अलैहिम व अंत अला कुल्ली शैइन शहीद, जब तूने मुझे ऊपर उठा लिया उसके बाद इनका क्या हाल रहा मुझे नहीं मालूम, ए अल्लाह इन तुअज़्ज़िबहुम फइन्नहुम इबादुक, तू अगर इनको अजाब देता है तेरे बंदे हैं, व इन तग़फिर लहुम तू माफ कर देता है तो तू गफूर रहीम, तू अजीज है, गलबा रखता है, हिकमत वाला है तू, बस मुझे इस वक्त अपनी नफ्स अपनी ज़ात से की खुलासी चाहिए, मुझे अजाब से बचा ले, मुझे आज मरियम का भी सवाल नहीं है अपनी माँ का, मुझे सिर्फ अजाब से बचा ले, ये अल्लाह अपना करम फरमा के मुझे अजाब से बचा, ये हाल होगा ईसा अलैहिस्सलाम। मलाइका हत्ता इदा फुज़िअ अन कुलूबिहिम, जब अल्लाह की तरफ से हुक्म आता है मलाइका को तो मलाइका रौब के मारे, डर के मारे कांप उठते हैं, तो आज सब अल्लाह के सामने जमा होंगे, सब जमा होंगे, उज़ैर अलैहिस्सलाम सब जमा होंगे, जिन्नात जिनको आज पूछते हैं दुनिया के अंदर वो भी जमा होंगे, सब जमा होंगे मलाइका, फ़यकूलू, अल्लाह उन सब से सवाल करेगा, ये हुज्जत पूरी करने के लिए, अल्लाह तो जानता है
हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने किसी को अपनी बंदगी का हुक्म नहीं दिया, उज़ैर अलैहिस्सलाम ने किसी को अपनी बंदगी का हुक्म नहीं दिया, मलाइका ने किसी को अपनी बंदगी का हुक्म नहीं दिया। अल्लाह पूछेगा इन सब से, अज़ललतुम इबादी, अअंतुम अज़ललतुम इबादी, क्या तुमने मेरे बंदों को बहकाया था? हा उलाई, ये मेरे बंदों को, अम हम दल्लु सबील, ये खुद गुमराह हुए, कालू सुबहानक, ये जवाब देंगे। कौन जवाब देंगे? हाँ, उज़ैर अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, मलाइका सब कहेंगे, ए अल्लाह सुबहानक, ए अल्लाह तू पाक, तेरा कोई शरीक नहीं है, मा कान यंबगी लना, ए अल्लाह हमें तो ज़ेब भी नहीं देता, अन्नत्तखिद मिन दूनिका मिन औलिया, अपने आपके सिवा किसी और को हम माबूद समझे, औलिया माने, कारसाज माने, वलाकिन मत्तअतहुम व आबाअहुम, ए अल्लाह तूने इनको मज़े दिए थे ना दुनिया के अंदर, ज़िंदगी तूने इनको दी थी, और इनके आबाओ अजदाद को भी तूने बड़ी लंबी लंबी ज़िंदगियाँ दी थी, उन ज़िंदगियों को देने का तकाजा ये था कि ये तेरा शुक्र अदा करते, लेकिन हत्ता नसु ज़िक्र, ये तेरी नसीहत को भूल गई। ये तेरी नसीहत को भूल गए। वकानू कौमन बूरा, और ये खुद थे तबाह होने वाले। फकद कज़्ज़बूकुम बिमा तक़ूलून, अब अल्लाह पाक उनसे कहेगा, अब बताओ तुम कहते थे कि हमें ईसा ने कहा, ज़ाहिर इस्लाम ने कहा, मलाइका ने कहा था कि हमारी बंदगी करो अल्लाह को छोड़कर, अब अल्लाह पूछेगा, क्या पूछेगा? कज़्ज़बूकुम, ए काफिरो, ए मुशरिको, इन्होंने नबियों ने, यानी उज़ैर अलैहिस्सलाम ने, ईसा अलैहिस्सलाम ने, मलाइका ने तो तुम्हारी तकज़ीब कर दी, बिमा तकूलून, जो तुम कहते थे, ये तो कह रहे हैं कि हमने नहीं कहा बंदगी का। आज देखो, फमा तस्ततियून सरफन वला नसरा, आज तुम इस्तेदाद नहीं रखोगे अपने से अज़ाब हटाने की, वला नसरन, ना अपनी मदद करने की, वमन यज़लिम मिनकुम, और जो तुम में से जुल्म करेगा, जुल्म से मुराद शिर्क है, नुज़िक़ु अज़ाबन कबीरा, उसको हम बड़ा अज़ाब देंगे, वमा अरसलना क़ब्रक मिनल मुरसलीन। अच्छा, ये इतराज़ था ना कि ये रसूल कैसा है, खाता पीता है, बाज़ारों जाता है, ऐसा रसूल तो नहीं होना चाहिए। वमा अरसलना क़ब्लक मिनल मुरसलीन, अरे आपसे पहले भी तो ऐसे रसूलों को हमने भेजा, नहीं भेजा आपसे पहले रसूलों को, इल्ला मगर, इन्नहुम लयाकुलून तुआम, वो भी तो खाते पीते थे, वयमशून फिल अस्वाक, और बाज़ारों में जाते थे, वजअलना बअज़कुम लिबअज़िन फितना, भाई रही ये बात कि इसके पास माल नहीं है, नहीं समझे, ख़जाना नहीं है, वो ख़जाने का जवाब आया, पीछे बात आई थी ना, इसके पास कोई ख़जाना नहीं है, तो उसका जवाब है, भाई ख़जाना इसलिए नहीं है, वह जान ला बाज़कुम लिबाज़न फितना, हमने बाज़ को बाज़ के लिए आजमाइश बनाया है, बाज़ को गनी बनाया, बाज़ को फ़कीर बनाया, फ़कीर के फ़कर में उसके लिए आजमाइश है, गनी को गिना में आजमाइश है। अतस्विरून वकान रब्बुका बसीरा, अब बताओ इस अज़ाब पर तुम सब्र करोगे कि नहीं करोगे, और तुम्हारा परवरदिगार खूब देखने वाला है। वक़ाला अल्लज़ीन ला यरजूना लिक़ाअना, अब वो बात आई है कि अच्छा, अगर ये फरिश्ता हो, अगर ये रसूल होता तो इसके साथ फरिश्ता क्यों नहीं था, नहीं समझे बात, फरिश्ता क्यों नहीं था, उसका जवाब आया। वक़ाला अल्लज़ीन ला यरजूना लिक़ाअना, और कहते हैं वो लोग जो हमारी मुलाकात की उम्मीद नहीं रखते, लौला उन्ज़िल अलैनल मलाइका, फरिश्ता क्यों नहीं आता, औ नरा रब्बना, ला या हम अपने परवरदिगार को देख लें, हम खुद रब को देखें, पता तो चले हमें नजर आए रब के, रब कौन सा है। लक़द इस्तकबरू फ़ी अन्फुसिहिम, इन्होंने अपने आप को बहुत बड़ा समझ लिया, अल्लाह के मुकाबले में उतर आए, इन्होंने अपनी बड़ी हैसियत बना ली, ये समझते हैं कि हम जो मुतालबा करेंगे अल्लाह हमारे मुतालबे को पूरा करेगा, इसलिए कि अल्लाह को हमसे डर लगता है, माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला। लक़द इस्तकबरू फ़ी अन्फुसिहिम, ये बड़े हो गए अपने आप में, बात समझे भाई, अपने मुँह मियाँ मिट्ठू हो गए, ये बहुत बड़े हो गए। लक़द इस्तकबरू फ़ी अन्फुसिहिम, ये माना है, तकब्बुर किया उन्होंने अपने बारे में। वअतौ उतुवन कबीरा, और बड़ी सरकशी उन्होंने मचाई और हद से निकल गए, और इन्होंने वो मुतालबा कर दिया जो मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने उनसे मुतालबा किया था, अरिनल्लाह जहरा, हम अल्लाह को देखना चाहते हैं।
यौम यरौन अल मलाइका। अच्छा बात करते हो मलाइका की तो सुन लो, यौम यरौन अल मलाइका, जिस दिन फरिश्ते देखेंगे, ला बुशरा यौम इदिन लिल मुजरिमीन, उस दिन फरिश्तों को देखने के बाद तुम्हारे लिए कोई खुशी की बात नहीं। बुशरा का तर्जमा ना ना खुशी, खुशी। जिस दिन तुम देखोगे मलाइका को तुम्हारे लिए कोई खुशी की बात नहीं होगी। क्या मतलब? दूसरे मुकाम पर आता है, यद्रिबून वुजूहहुम व अदबारहुम। वो मलाइका आते हैं दुनिया में रूह निकालने के लिए, और जब रूह निकालने के लिए आएंगे तो तुम्हें नजर आएंगे, फिर तुम्हारी पुश्तों पर भी मारेंगे, तुम्हारे चेहरों पर भी मारेंगे, और फिर तुम कहोगे भाई इस फरिश्ते को पीछे करो, पीछे करो, पीछे करो। हाँ, कभी कभी रूह जब निकलने लगती है ना तो ये मंजर नजर आता है, आदमी बोलता है भाई ये कुछ लोग आए मुझे मारने के लिए, इनको हटाओ, इनको हटाओ। यही है, नेक आदमी कभी कभी ये कहता है कुछ मेहमान आए हैं इनको बिठाओ, जगह जगह दो, ये मंजर नज़र आता है। इस दुनिया से जब उसका जहान कट, इस जहान से जब उसका ताल्लुक कटने लगता है, दूसरे जहान से ताल्लुक कायम होने लगता है, तो वहाँ के कुछ मनाजिर नज़र आते हैं। अल्लाह पाक हम सब का खात्मा ईमान पर फरमाए। अल्लाह से ये मांगा करो, अल्लाह से ये मांगा करो, ऐ अल्लाह मरते वक्त जिस वक्त हमारी मौत आए तो मलाइका को हम देख कर हम खुश हो जाएँ, और मलाइका हमें मेहमान बनाकर अल्लाह के पास लेके जाए। हाँ, मुजरिम बनाकर न ले जाएँ डंडे मारते मारते के चलो अल्लाह के पास, इस तरह से न जाएँ, इस तरह से ना जाएं। अल्लाह करे जब हमारी रूह निकले तो हमारी तौबा पूरी हो चुकी हो, हमारे गुनाहों को अल्लाह माफ़ कर चुका हो, अल्लाह पाक हमसे राज़ी हो चुका हो। ये मांगो अल्लाह से, भाई कोई लंबी ज़िंदगी नहीं है मेरे अजीज़ो, कोई लंबी ज़िंदगी नहीं है, क्या क्या ज़िंदगी का हिस्सा है, कितने कितना कितना रहेगा, पीछे बात नहीं आई। अल्लाह बल मत्ताअतहुम वलाकिन मत्ताअतहुम वआबाअहुम, अल्लाह तूने इनको ज़िंदगी दी थी इसलिए गुमराह हुए। तो ज़िंदगी अल्लाह ने इसलिए दी है गुमराह होने के लिए, ज़िंदगी इसलिए अल्लाह ने दी है नस्लें तबाह हो जाए ताकि, ज़िंदगी जवान को जवानी इसलिए अल्लाह ने दी है कि ताकि नाफरमानी में इस्तेमाल करे। कैसी बात करते हो, यौम यरौन अल मलाइका, और जिस दिन ये मलाइका को देखेंगे रूह निकालने के लिए आएंगे या अजाब लेकर आएंगे, ला बुशरा यौम इदिन लिल मुजरिमीन, उस दिन मलाइका को देखकर तुम्हें कोई खुशी नहीं होगी। वयकुलूना, और कहेंगे उस वक्त हिजरम महजूरा, हमारे और मलाइका के दरमियान में पर्दे डालो भाई, पर्दे डालो ताकि हम इन्हें देख भी ना सकें। वकदिमना इला मा अमिलू मिन अमलिन फजअलनाहु हबा मंसूरा, अल्लाह फरमा रहा वह कदम ना, समझ लो कि हम आगे, इला मा अमिलू, उन अमाल की तरफ जो इन्होंने किए, हम आगे उन अमाल के पास बदला देने के लिए आगे, तो आगे तो क्या करेंगे, फजअल्लाहु हबा मंसूरा, हम इनके अमाल को उड़ते हुए गुबार की तरह जर्रा जर्रा कर देंगे। क्यों? इसलिए कि अमल के साथ शिर्क मिला हुआ है, जिस अमल के साथ शिर्क मिला हुआ हो वो जीरो हो जाता है, उसकी कोई कदर मंजिलत अल्लाह के यहां नहीं है। अस्हाबुल जन्नत यौमइदिन, अल्लाह अकबर, जन्नत वाले उस दिन खैरुन मकामन, बड़े इज्जत वाली क़ियाम गाह में होंगे, व अहसनु मकीला, और बहुत आराम वाली आराम गाह में होंगे। व यौम तशक्ककु समाउ बिल गमाम, मलाइका उस वक्त नजर आएंगे, तुम मलाइका को पूछ रहे हो, व यौम तशक्ककु समा, और जिस दिन फटेगा आसमान, बिल गमाम, एक बादल की तरह हो जाएगा। इस बादल से मुराद मलाइका ऊपर से उतरेंगे, जैसे साइबान बादल है इस तरह से मलाइका नजर आएंगे। व नुज़िलल मलाइकतु तंजीला, और उस दिन मलाइका तसलसल के साथ उतरेंगे। सुन लो फिर, अल मुल्कु यौम इदिनिल हक्कु लिर्रहमान, उस दिन तो सल्तनत तो उस पाक परवरदिगार रहमान की होगी, उस दिन तो तुम मलाइका को देख के दूर भागोगे। वकान यौमन अलल काफिरीन असीरा, और वो दिन काफरों पर बड़ा सख्त और तलख होगा, बड़ा सख्त और तलख होगा। अगली आयात का तर्जमा सुनिए, फिर एक पसे मंजर जिक्र करता हूँ। वयौम यअज्जु अज़्ज़ालिमु अला यदैही, और वो वक्त होगा, वो दिन क़यामत का ऐसा होगा, यअज्जु अज़्ज़ालिम, ज़ालिम और मुशरिक काटेगा, अला यदैही, अपने हाथों को, वयकूल, यकूल कहेगा, या लैतनी इत्तखज़्तु मअर रसूलि सबीला, हाय काश कि मैं रसूल की ज़िंदगी को अपना लेता, या लैतनी, हाय काश, इत्तखज़्तु, बना लेता रसूल के साथ कोई रास्ता, बना लेता मैं अपनी निजात का, सिफारिश का कोई रास्ता बना लेता। या वैलता लैतनी, हाय मेरी शामत, हाय अफसोस, लमत्तखिज़ फ़लानन ख़लीला, फ़लां को दोस्त न बनाता,
لقد اضلني عن الذكر بعد اذ جاءني, उसने मुझे बहका दिया, गुमराह कर दिया, जिक्र से, नसीहत से, कुरान से दूर कर दिया जब ये कुरान मेरे पास आया. وكان الشيطان للانسان خذولا, और ये जालिम शैतान तो इंसान को रुसवा ही करता है, रुसवा ही करता है. अल्लाहु अकबर. जवानों, अपनी सोहबतें अच्छी करो, दोस्तियां अच्छी करो, बुरी दोस्तियों से अपने आप को बचाओ. ये बुरी दोस्ती का एक मंजर पेश किया जा रहा है, बुरी दोस्ती का एक मंजर पेश किया जा रहा है, और वो मंजर ये है. उकबा बिन अबी मुईत मक्का के सरदारों में से था, और इसका दोस्त था उमैया बिन खलफ, वो भी सरदारों में से था. दोनों के दरमियान में बड़ी गहरी दोस्ती थी. तो ऐसा हुआ कि उकबा इब्न अबी मुईत ये सफर में जब जाता था तो वापस आने के बाद ये सब की दावत किया करता था, और इसने एक मरतबा दावत की तो सब रुआसा को, मक्का के जी वजाहत और इज्जत वाले लोगों को इसने दावत दी. ऐसे मौके पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी दावत देता था, इसलिए कि ये इज्जत का मौका है. अगर उनको न बुलाया जाए, बनू हाशिम का घराना है और इज्जतमंद हैं, और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदान इज्जतमंद ख़ानदान है, और आप अलैहिस्सलाम का अपना मकाम अपने ख़ानदान में भी बड़ा मकाम था. रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत दी तो आपने फरमाया कलिमा पढ़ोगे तो आऊँगा. उसने कलमे का इकरार कर लिया. ज़बान से क्या बैठा, इसलिए कि एक इज्जत के खिलाफ बात समझता हूँ कि वो आए और वो खाना ना खाए. तो कहा आप अलैहिस्सलाम ने, मैं खाना तो खाऊंगा लेकिन तुम ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ोगे तो खाऊंगा. तो उसने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया. उधर उमैया बिन खलफ को बड़ा बुरा लगा, ये क्या बात हुई भाई. कहा देखो यार, घर में एक आदमी आया है और उसकी बगैर खाए चला जाए, हमारी इज्जत गवारा नहीं करती. तो उसने कहा कि नहीं. तो उकबा ने कहा कि मैंने जबान से कलमा पढ़ा था, दिल से नहीं पढ़ा था. कहा नहीं नहीं नहीं, मैं नहीं मानता. अच्छा फिर क्या करूं. कहा तुम जाओ, जाके उसके चेहरे पर थूक कराओ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर. माज़ अल्लाह सुम्मा माज़ अल्लाह. तो ये उकबा बिन अबी मुईत बदबख्त उठा और इसने जाके रसूलुल्लाह के चेहरे पर थूका. किस वजह से? दोस्ती की वजह से. उमैया बिन खलफ की दोस्ती की वजह से. आज दोस्त दोस्त को गुनाह पर आमादा करता है, आज दोस्त दोस्त को बहकाता है, आज दोस्त दोस्त को नमाज से गाफिल करता है, आज दोस्त दोस्त को गलत रास्ते पर लगाता है, आज एक दोस्त दोस्त को बेहयाई के रास्ते पर डालता है. इस दोस्त को समझना चाहिए. अब दोबारा से इन आयात का तर्जमा सुनो. वयौम यअज़्ज़ु ज़ालिम, जो गुमराह हुआ किसी की दोस्ती में आकर, वो जालिम उस दिन अपने हाथों को मुंह में लेके चबाएगा और कहेगा हाय काश मैं रसूल के रास्ते पर चल जाता, हाय काश के मैं रसूल के रास्ते पर चलता, रसूल की सुन्नत पर चलता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाय काश मैं अपने नबी की जिंदगी को अपना लेता. या वैलता लैतनी लम अत्तखिज़ फुलानन खलीला, कहेगा हाय काश मैं फुलां को दोस्त न बनाता, जिसको मैंने दोस्त बनाया था दुनिया में वो मुझे खिलाता पिलाता गुमराहियों में लेके जाता था. लकद अज़ल्लनी अन ज़िक्र बाद इज़ जाअनी, वो मुझे बहकाता था नसीहत से, बाद इज़ जाअनी नसीहत के आने के बाद. वकान शैतान लिरब्बिही खज़ूला, फरमाया हाँ हाँ इंसान तो आदमी को रुसवा करके ही छोड़ता है. तो इसलिए अजीज़ों, दोस्तों और बुज़ुर्गों और माँ और बहनों और बच्चियों, अच्छी सोहबतों में अपने जवानों को, बच्चों को अच्छी सोहबतों में जोड़ा करो. बच्चियों को भी अच्छी सोहबत इख्तियार करनी चाहिए. बुरों के साथ नहीं बैठना चाहिए, बुरी मजालिस में नहीं बैठना चाहिए. नमाज का वक्त हो गया, पक्के से पक्का दोस्त है, छोड़ो उसको, नमाज में आओ. वरना क़यामत के दिन ये कहोगे हाय काश मैं फलां के साथ दोस्ती न लगाता. एक बीवी कहेगी मेरे शोहर ने मुझे बहकाया वरगलाया, ये भी है, सोचना चाहिए शोहर को भी. शोहर कहेगा मुझे बीवी ने बहकाया वरगलाया, दोस्त कहेगा मुझे दोस्त ने बहकाया वरगलाया, हाय काश उनकी बात न सुनता. अल्लाह के हुक्मों के मुकाबले में आज क्यों जुल्लत और रुसवाई हो रही है? इसलिए कि नाजायज़ इताअत की है. ला तुअअता लिमखलूक़िन फ़ी मासियतिल ख़ालिक़, जहाँ अल्लाह की नाफरमानी होती हो वहाँ मखलूक की इताअत क्यों करते हो?
तो इसलिए ये आयत हम सबको झंझोड़ रही है। ये सिर्फ एक किस्सा नहीं बता दिया है, बल्कि अपनी ज़िंदगी को बदलो, कहाँ कहाँ बुरी सोहबतों में कौन बैठता है, तौबा करो उससे। अल्लाह अकबर। और अगली आयत उससे भी बड़ी ख़तरनाक खौफनाक आयत है और बड़ी सख्त वईद है। वक़ाल रसूल, और रसूल कहेंगे क़ियामत के दिन, या रब्बी, ए मेरे रब, इन कौमी तखज़ू हादल क़ुरआन महजूरा, मेरी कौम ने इस कुरान को छोड़े रखा था, मेरी कौम ने इस कुरान को छोड़ा हुआ था, मेरी उम्मत ने इस कुरान को छोड़ा हुआ था। कौन कहेगा? रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। गोया के आदमी के खिलाफ रसूल गवाह होंगे, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस आदमी के खिलाफ गवाही दे दें। नंबर दो, उधर से कुरान मजीद उस आदमी के खिलाफ गवाही दे रहा, अल कुरान हुज्जतुन लका औ अलैका, कुरान या आपके हक में गवाह होगा या आपके खिलाफ गवाह होगा। तो एक तरफ कुरान मजीद उसके खिलाफ गवाही दे रहा है, दूसरी तरफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके खिलाफ गवाही दे रहे हैं। तो जिसके खिलाफ दो मजबूत तरीन मुद्दई हो जाए, वो कैसे बच सकता है अल्लाह के अजाब से? और रसूलुल्लाह क्या फरमाएंगे? ए अल्लाह, मेरी उम्मत के फला फला ने कुरान को छोड़ा हुआ था। अब सुनो, कुरान को छोड़ना क्या है, अच्छी तरह से ज़हन नशीन फरमा लें, अपने घरों में भी बात करें कि कुरान का छोड़ना, इससे अपने आप को बचाओ भाई। नंबर एक, कुरान पर ईमान न लाना ये छोड़ना है, जो ईमान नहीं लाए उन्होंने कुरान को छोड़ा हुआ है। नंबर दो, ईमान तो लाया लेकिन सही तलफ़ुज न सीखा, पढ़ने का तरीका सलीका न सीखा, इसने कुरान को छोड़ा हुआ है। नंबर तीन, पढ़ना तो सही आया लेकिन समझा नहीं, समझने की कोशिश नहीं की, ये भी कुरान का छोड़ना है, ये भी छोड़ना है। नंबर चार, समझा तो है अमल नहीं किया, ये भी कुरान का छोड़ना है। नंबर पाँच, अमल किया आयात में तदब्बर नहीं किया, गौर और फिक्र न किया, ये भी कुरान का छोड़ना है। नंबर छः, शिफा हासिल इससे न की, ये भी छोड़ना है। ये तो दिलों की शिफा है ना, दिलों की शिफा है, दिलों की शिफा। कैसे शिफा हासिल करें? इस कुरान मुकद्दस की आयात को पढ़कर अपने दिल को बदले, जब तिलावत का अहतमाम करेगा और नियत करेगा कि मैं अपने दिल का इलाज करने के लिए कुरान की तिलावत कर रहा हूं, दिल बदलेगा। और नंबर सात, अगर ये सारे काम किए लेकिन कुरान मजीद की, कुरान मुकद्दस की नशर व इशाअत में अपना कोई हिस्सा न डाला, न माल का, न सलाहियत का, न जान का, न वक्त का कोई हिस्सा नहीं डाला, तो ये भी कुरान को छोड़ने वाला है। तो अब सोच लें कि इन छोड़ने वालों में कहीं हमारा और आपका शुमार तो नहीं है। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह हमें बचाए। हमारे घर का कोई आदमी ऐसा तो नहीं है जिसने कुरान को छोड़ा हुआ हो? घर में गौर करो, बच्चों की जिंदगियों को देखो, घर वालों की जिंदगियों को देखो, भाइयों की जिंदगियों को देखो, किसी ने कुरान को छोड़ा हुआ तो नहीं है? और अगर किसी ने इन किस्मों में से किसी एक किस्म की तरह भी कुरान को छोड़ा हुआ है, तो समझ लो क़यामत के दिन उसके खिलाफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाही देंगे। अल्लाह पाक हमारी हिफाजत फरमाए, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। कुरान को सीने से लगाओ, अल्लाह के कलाम को सीने से लगाओ। وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا। رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی، کیا خوب تسلی ہے، یہ کیوں ہوا اے اللہ، ایسا کیوں نہیں کر دیا کہ سب جبرن مان لیتے میری بات کو، رسالت پر ایمان لے آتے، جب میں رسول برحق ہوں تو سب مان لیتے۔ کہا اے نبی، جعلنا لکل نبی، ہر نبی کے لیے ہم نے مقرر کیے ہیں، عدو من المجرمین، مجرموں میں سے دشمن ہم نے بنا کے رکھے ہیں، یہ فطرت کا فیصلہ ہے۔ وکفا بربک ہادیا ونصیرا، اور تیرا پروردگار خوب ہدایت دینے والا اور مدد کرنے والا کافی ہے۔ ہدایت اللہ کے اختیار میں ہے، جسے چاہے گا وہ عطا کرے گا، جو طلب کرے گا اس کو ہدایت دے گا۔ اور ونصیرا، اور اللہ آپ کی مدد کرنے کے لیے کافی ہے، آپ غمگین نہ ہوئیے۔ سمجھے بھائی، یعنی اللہ ہدایت دینے والا کافی ہے، لہذا آپ غمگین نہ ہو، اللہ ہدایت دے گا۔ اور نمبر دو، اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا، یہ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، اچھا قرآن کے متعلق ایک اور شبہ تھا، یہ کہتے تھے کہ ایک وقت کیوں نہیں اتارا گیا، جیسا کہ موسیٰ علیہ السلام پر قرآن ایک ہی مرتبہ ان پر کتاب اتاری گئی، ایسا کیوں نہیں ہوا؟
कदालिक लिनुसब्बित बिही फुआदक, फरमाइए इसलिए हमने इस तरह से किया है लिनुसब्बित बिही फुआदक, ताकि इसके ज़रिए से हम आपके सीने को मज़बूत करें। हर दिन जिब्रील नई नई आयत लेके आते तो तसल्ली होती थी आपको, बात समझे नहीं समझे? अगर एक ही बार पहली वही पर सारा कुरान दे के चले जाते तो अब दोबारा हजरत जिब्रील वही लेकर 20 साल 21 साल 22 साल 23 साल तक वही लेकर ना आते, वो तसल्लियों का सामान न बनता जो हर रोज़ हजरत जिब्रील आते हैं और वो आकर एक नई ताकत देकर जाते हैं, वही की एक नई कुव्वत देकर जाते हैं जिससे ईमान को ताकत मिलती है। रोज़ाना सबके ईमान को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिलों से दिल से गम छटता है। वरतल्लाहु तरतीला, और हम इसको पढ़ाएंगे आपसे, थोड़ा थोड़ा पढ़ाएंगे ताकि अमल में आ जाए। वला यातूनक बिमथलिन इल्ला जिनाक बिलहक व अहसन तफसीरा, बाक रही वला यातूनक बिमथलिन, जो भी ये सवाल मसल से अमर मुराद सवाल है, जो भी शिकवा और सवाल लेकर आपके पास आते हैं, इल्ला जिनाक बिलहक, हमने उसके मुकाबले में बेहतरीन जवाब दिया। व अहसन तफसीरा, और खूब वजाहत के साथ। अल्लदीन युहशरून अला वुजूहिहिम इला जहन्नम, इन लोगों को चलाया जाएगा क़्यामत के दिन इनके चेहरों के बदले में जहन्नम में। उलाइक शर्रुम मकाना व अदल्लु सबीला, ये बहुत बदतरीन ठकाना होगा इनका और ये गुमराह हैं। वलक़द आतैना मूसल किताब व जअलना मअहु अखाहु हारून वज़ीरा, फिर आई तसल्ली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मूसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा और गुज़श्ता 5 अक़वाम का तज़किरा आया, जिन उमम को जिन अक़वाम को अल्लाह ने तबाह किया और एक वक्त में अल्लाह का अजाब आया और वो सारी की सारी कौमें क्या हो गईं? तबाह हो गईं। तो यहाँ ये समझाया इख्तसार के साथ कि देखो आपकी तकजीब करते हैं तो करने दें, एक वक्त अजाब का आने वाला है जैसे गुज़श्ता फलां फलां कौमों पर अजाब आया। बात समझे भाई? आपको याद होगा मैं बड़ी तफसील से सूरह हूद में ये मंजर बयान कर चुका हूँ और सूरह आराफ के अंदर, कि हर जगह अल्लाह पाक जब ये कौमों का वाकया जिक्र करता है एक नया मकसद होता है। कभी आप ये नहीं कहेंगे ये बार बार नूह अलैहिस्सलाम की कौम का तज़किरा आ रहा है, बार बार सालेह अलैहिस्सलाम की कौम का तज़किरा आ रहा है, बार बार हूद अलैहिस्सलाम की कौम का, लूत अलैहिस्सलाम, शुएब अलैहिस्सलाम की कौम का तज़किरा आ रहा है। नहीं नहीं, मैंने अर्ज़ किया हर जगह उस तज़किरे का एक नया मकसद होता है, और यहाँ मकसद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देना और अजाब के नमूने पेश करना, कि ये कहते हैं कि अजाब कैसे आएगा, कब आएगा, सुनो ये गुज़श्ता उम्मतों के नमूने सुनो। अब देखिए वलक़द आतैना मूसल किताब, और हमने अता की मूसा को किताब, वजअलना मअहु अखाहु हारून वज़ीरा, और हमने बनाया है उनके साथ किताब देने से पहले पहले ही उनका भाई वज़ीर बना दिया बतौर वज़ीर के मददगार के, वज़ीर मददगार। फ़कुलना, हमने दोनों से कहा, इज़हबा इलल क़ौमिल लदीना कज़्ज़बू बि आयातिना, जाओ उन लोगों के पास जिन्होंने हमारी आयात को झुठलाया, यानी फ़िरऔन के पास जाओ। और जब उन्होंने इनकार किया तो फिर क्या हुआ? फदम मरना हम तदमीरा, हमने उनको तबाह करके रख दिया। बस एक आयत के अंदर देखो किस तरह से सारे मंदर का जिक्र कर दिया। अब वो मूसा अलैहिस्सलाम ने समझाया समझाया समझाया, फिर जादूगरों का मुकाबला, वो कोई बात यहां पर जिक्र नहीं फरमाई क्योंकि मकसूद सिर्फ अजाब का दिखलाना है। नंबर दो, व कौम नूह लम्मा कज़्ज़ब रुसुल, और हमने नूह अलैहिस्सलाम को भी तो भेजा, नूह अलैहिस्सलाम को भी उन्होंने झुटलाया, कौमों ने झुटलाया। अग़रक़नाहुम, हमने उनको भी गर्क किया है। वजअलनाहुम लिन्नासि आया, और उनको हमने बनाया है जहान वालों के लिए निशानी। वअअतदना लिज़्ज़ालिमीन अज़ाबन अलीमा, और ज़ालिमों के लिए हमने दर्दनाक अज़ाब तैयार करके रखा है। व आदन व समूदा, और कौम आद को भी हमने तबाह किया, कौम समूद को भी हमने तबाह किया। व असहाबर रस, और असहाबर रस कुएँ वालों को भी हमने तबाह किया, इससे मराज शुएब अलैहिस्सलाम की कौम। व कुरूनन बैन ज़ालिका कसीरा, इसके दरमियान और भी बहुत सारी कौमें हैं। व कुल्लन ज़रबना लहुल अम्साल, हर एक के लिए हमने मिसालें खोल खोल कर बयान की। व कुल्लन तबरना तदबीरा, और हर एक को फिर हमने तबाह कर दिया। وَلَقَدْ أَتَوْا عَلَى الْقَرْيَةِ الَّتِي أُمْطِرَتْ مَطَرَ السَّوْءِ, और ये अहले मक्का गुजरते हैं उस बस्ती के पास से, अल्लती उम्तिरत मतरस सौ, जिस पर बदतरीन बारिश की गई थी पत्थरों की, लूत अलैहिस्सलाम की बस्ती।
बात समझे भाई। लूत अलैहिस्सलाम की कौम की बस्ती तो सब अकवाम, नूह अलैहिस्सलाम की कौम का तज़किरा भी आ गया, आद का यानी हूद अलैहिस्सलाम की कौम का, समूद यानी सालेह अलैहिस्सलाम की कौम का, अस्हाब अर्रस यानी शुएब अलैहिस्सलाम की कौम का तज़किरा भी आ गया, और उम्तिरत मतर सऊ किसका तज़किरा आ गया, लूत अलैहिस्सलाम की बस्ती का। फिर अफलम यकूनू यरौनहा बल कानू ला यरजूना नुशूरा, क्यों नहीं थे भैया वहां पर जब इन्होंने अजाब देखे तो अजाबों को क्यों नहीं हटाया, बलकानू ला यरजूना नुशूरा, इबरत क्यों नहीं हासिल करते, अफलम यकूनू यरौनहा, क्या ये मक्का वाले इन बस्तियों को देखते नहीं है, ये खंडरात जब ये शिमालन जुनूबन सफर करते थे तो जनाब एक तरफ जो है इनको बस्तियां पड़ती थी, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम की बस्तियां पड़ती थी, लूत अलैहिस्सलाम की कौम की बस्तियां पड़ती थी, इसी तरह से हूद अलैहिस्सलाम की कौम और सालेह अलैहिस्सलाम की कौम की बस्तियां, ये कौम समूद के तज़किरे रास्ते से गुजर के जाते थे तो वहां से गुजरते हुए क्यों नहीं इबरत हासिल करते, वइदा रऔका इन यत्तखिदूनक इल्ला हुज़ुआ, और जब आपको देखते हैं तो चाहिए तो ये था कि आपको रसूल मान लेते, लेकिन ये इस्तेहज़ा करते हैं, क्या कहते हैं, अहादल्लज़ी बअथल्लाहु रसूला, क्या इसने इसको अल्लाह ने रसूल बना कर भेजा जो फ़कीर है, माल नहीं है पैसे नहीं है, इनकाद अलयुज़िल्लुना अन आलिहतिना लौला अन सबरना अलैहा, आपस में एक दूसरे से कहते हैं इनकाद अलयुज़िल्लुना, ख्याल करना कहीं हमें हमारे आबाओ अजदाद से ये फेर न दे, आबाओ अजदाद के दीन से फेर न दे, लौला अन सबरना अलैहा, अगर अपने माबूदों पर जम कर न रहे तो ये हमें कहीं अपने आबाओ अजदाद के दीन से फेर न दे, वसौफ यअलमून हीन यरौनल अज़ाब, तो कहते थे ये नहीं हम तो हक पर हैं और ये क्या हो गया, बहक गया है, आबाओ अजदाद के दीन को छोड़ दिया, कान करीब ये जानेंगे कि हीन यरौनल अज़ाब, जब ये अज़ाब को देखेंगे, मन अदल्लु सबीला, कौन गुमराह है, अरअयत मन इत्तखज़ इलाहहु हवा, क्या आपने ऐसे शख्स को देखा है जिसने ख्वाहिशात को माबूद बनाया हुआ है, आज भी बहुत सारे लोग हैं ना ख्वाहिशात को माबूद बनाए चलते हैं, नफ्स में जो बात आती है उसको मान के चलते हैं, अफ अंत तकूनु अलैहि वकीला, ए नबी आप ऐसे की जानिब से वकालत क्यों करेंगे, अम तहसबु अन्न अक्सरहुम यस्मऊना औ याकिलून, क्या आपका ये ख्याल है कि इनमें से बहुत सारे सुनते हैं बात औ याकिलून और समझते हैं, नहीं नहीं, इन हम इल्ला कल अनआम, ये किसकी तरह है, ये तो चौपायों की तरह जानवरों की तरह है, बल हम अदल्लु सबीला, बल्कि उनसे भी गए गुजरे हैं, इसलिए कि जानवर फिर सुन लेता है बात, मालिक का इशारा सुन लेता है, भाई अजान होने के बाद जो आदमी अपने पाक परवरदिगार के हुक्म को ना समझे कि मुझे मस्जिद की तरफ बुलाया जा रहा है, बताओ ये जानवर से बदतर है कि नहीं है, ये समझना चाहिए कि जानवर को जब मालिक पुकारता है बुलाता है तो वो मालिक के इशारे को समझता है, वफादार जानवर मालिक के इशारे को समझता है, कुत्ता इशारे को समझता है भाई, जिस कुत्ते के सामने चार टुकड़े डालता है और उसे पानी देता है खाना देता है और निकाल के ले जाता है बाहर उसको घुमाने के लिए, वो कुत्ता अपने मालिक के इशारे को समझता है, इंसान इतना नाशुकरा है, अजान पर अजान हो रही हो पांचों अजाने ये गुजार देता है, नमाज की तरफ मुतवज्जे नहीं होता, पांच अजाने घर में माँ बहन बैठी गुजार देती है, एक अजान का जवाब वो नहीं देती, ये नहीं देखती किसकी तरफ से पुकार आ रही है, जिस काम में लगी हुई है उसी में लगी रहेगी, जिस मशगूलियत में लगी हुई है वो लगी रहेगी, उसे काम को रोक कर अजान का जवाब नहीं देना चाहिए, ये मेरे अजीम शान मालिक की पुकार है, उसे समझना चाहिए ये उस पाक परवरदिगार की पुकार है, उसकी तरफ से बुलावा आ रहा है, अल्लाह अकबर। तो जानवरों वाली जिंदगी ना गुजारो भाई, इंसानों वाली जिंदगी गुजारो, अल्लाह पाक हमारी हिफाजत फरमाए भाई, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, अलम तर इला रब्बिका कैफ मद्दा ज़िल्ला वलौ शाअ लजअलहु साकिना, अल्लाह की कुदरत के दलाइल देखे हैं आपने, हाँ अल्लाह पाक जिस पाक परवरदिगार की बंदगी की तरफ तुम्हें बुलाया जा रहा है उसकी खसूसियात तो देखो, अलम तर इला रब्बिक, क्या आपने अपने परवरदिगार की निशानियों को देखा, कैफ मद्दा ज़िल्ला, कैसे साए को लंबा करता है, जब सुबह सूरज निकलता है तुलू होता है तो साया लंबा होता है, जैसे जैसे सूरज ऊपर आता है तो साया मुख्तसर होना शुरू हो जाता है, बिल्कुल जवाल के वक्त साया घट के छोटा सा हो जाता है, फिर जवाल से जब सूरज ढलता है फिर साए लंबे हो जाते हैं, क्या ये सूरज और चांद का निजाम का चलना ये अल्लाह की कुदरत की बड़ी निशानी नहीं,
ये ऐसे खुद ही चल रहे हैं। ये तकदीर है मालिक की, फ़कद्दरहू तकदीरा, पीछे आया था ना, हर किस वक्त सूरज को तुलू होना है, किस वक्त गुरूब होना है, उसका वक्त मुतय्यन है, उससे एक लम्हा आगे पीछे नहीं कर सकता। चांद को कितना घटना है, कितना बढ़ना है, कब तुलू होना है, कब गुरूब होना है, एक लम्हा उससे आगे पीछे नहीं है। ये है तकदीर, तकदीर इलाही, अल्लाह की तकदीर। वलौ शा अला जअलहू साकिनन, और अगर अल्लाह चाहता तो इस साए को एक जगह ठहरा देता, सूरज को एक जगह ठहरा देता, तो थुम्मा जअलना शम्स अलैही दलीला, और फिर अल्लाह पाक ने सूरज को इस पर दलील बनाया है, घटने बढ़ने का जरिया बनाया है। थुम्मा कबज़नाहु इलैना कब्ज़ा यसीरा, और फिर हम इस साए को आसानी के साथ समेट लेते हैं, यानी सूरज गुरूब हो जाता है। वहुवल्लज़ी जअला लकुमुल लैला लिबासा, अरे अल्लाह की इस कुदरत को नहीं देखते हो जिसने बनाया है तुम्हारे लिए रात को लिबास बनाया है, पर्दे की चीज बनाया है। रात में हर चीज अपनी आरामगाहों और ख्वाबगाहों की तरफ चली जाती है। व नौम सुबातन, और जिसने तुम्हारी नींद को थकान दूर करने का जरिया बनाया। व जअलन नहारा नुशूरा, और जिसने बनाया है दिन को नुशूरन, उठने का जरिया। दिन होता है ना तो तुम बेदार होते हो, माश इख्तियार करते हो, ये अल्लाह की कुदरत की निशानियां हैं। देखो तुम्हारी रोजी का इंतजाम कैसा किया। वहुवल्लज़ी अरसला रियाह, अल्लाह ही तो है जो हवाओं को चलाता है। कल कैसी हवा थी, परसों कैसी हवा थी, किस तरह तेज हवाओं के तूफान, कौन लाता है? अरसलर रियाह हवाओं को चलाता है। बुशरन बैन यदई रहमती, वो खुशखबरियां सुनाने के लिए होती है हवा, रहमत से पहले यानी बारिश से पहले। फिर व अनजलना मिनस समाई माअन तहूरा, और आसमान से पाकीजा साफ सुथरा पानी उतारता है। ये समंदरों से खारे पानी को, कड़वे पानी को उठा के साफ सुथरा करके फिर नीचे उतारता है तुम्हारे लिए। फिर तुम दुआएं मांगते हो, बारिशें हों, बारिशें हों, या अल्लाह बोरिंग नीचे हो गई है, पानी नीचे चले गए, फिर अल्लाह तबारक तआला तुम्हारे पानियों को ऊपर ले आता है। अल्लाह अकबर, ये क्यों करता है? इसलिए कि तुम्हारी रोजी का इंतजाम, लिनुहया बिही बलदतम मैता, ताकि इस बारिश के जरिए से वो जिंदा करे मुर्दा शहर को। मुर्दा शहर से मराज बंजर जमीन। वनुस्कियाहू, ताकि हम पानी पिलाएं। मिम्मा खलकना अनआमन, अपनी मखलूक में से जो हमने पैदा किए, अनआम चौपाए। व अनासिया कथीरा, बहुत सारे लोग, अनगिनत लोग इस पानी को पीते हैं, इस्तेमाल करते हैं, जानवर भी। वलकद सर्रफनाहु बैनहुम लियज़्ज़करू, और हमने खोल खोल के ये कुरान बयान किया निशानियाँ, ताकि ये समझे। फ़अबा अक्सरुन्नास इल्ला कुफूरा, मगर अक्सर तो ना शुक्र ही निकलते हैं। वलौ शिना लबअथना फ़ी कुल्ली क़रियतिन नज़ीरा, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबूवत पर फिर दलील दी, हम चाहते तो हर बस्ती में रसूल बनाकर भेजते, लेकिन आपको खातमन नबीयीन हमने बनाया है। वलौ शिना, अगर हम चाहते, लबअसना फी कुल्ली क़रियतिन नज़ीरा, हर बस्ती के अंदर हम नज़ीर भेजते। फला तुतिल काफिरीन, लिहाजा आप काफिरों की बात न माने। क्या मतलब? वो ये कहते हैं कि हर बस्ती में रसूल होना चाहिए था, आप उनकी बातों की परवाह न करें। वजाहिदहुम बिही जिहादन कबीरा, और इनके साथ आप मुकाबला कीजिए, जिहाद कीजिए, बड़ा जिहाद करना, बड़ा जिहाद दलाइल के जरिए से डटकर मुकाबला करना। वहुवल्लज़ी मरजल बहरैन, और अल्लाह ही तो वो ज़ात है जिसने मिलाया है अल बहरेन, दो समंदरों को। कैसे दो समंदर? हादा अजबन फुरातन, ये मीठा, फुरातन प्यास बुझाने वाला, वहादा मिल्हन उजाजन, मिल्हन खारा, उजाज कड़वा। ये दो पानी साथ साथ चलते हैं, दुनिया में कई जगह इसके मंदिर नजर आते हैं। वजाला बैनहुमा बरज़खन, और दोनों के दरमियान में उसने एक पर्दा डाला। वहिजरन महजूरा, और एक रुकावट और आड़ खड़ी की है कि ये उस पर तअद्दी नहीं करता, वो इस पर तअद्दी नहीं करता। मरजल बहरैन यल्तकियान बैनहुमा बरज़खुन ला यबगियान, दो समंदरों को अल्लाह पाक ने एक साथ जोड़ा और उनके दरमियान में पर्दा डाला। ला यबगियान अहदहुमा अलल आखर, उन दोनों में से एक दूसरे के ऊपर तअद्दी नहीं करता, मतलब मीठा खारे में नहीं मिलता, खारा मीठे में नहीं मिलता। ये अल्लाह की कुदरत की निशानी है, ये समझने की बात है, ये समझने की बात है। देखते नहीं हो, जमीन में आप बोरिंग करो, यहां से बोरिंग कर तो खारा, थोड़ा सा दो कदम आगे बोरिंग की, वहां से मीठा निकल आया। ये मनाजिर नहीं नजर आते? इस अमर को देखकर भी इंसान अल्लाह की कुदरत को अगर ना पहचाने तो कब पहचानेगा? हाय हाय, समझो। वहुवल्लज़ी खलक मिनल माई बशरा, अल्लाह वो जात है जिसने पैदा किया पानी से इंसान को। फजअलहु नसबन वसहरा, और उसने बनाया है नसब बनाए, वसहरन ससुराली रिश्ते बनाए।
नसबी रिश्ते, ससुराली रिश्ते, दोनों नेमत हैं भाई। समझने की जरूरत है भाई, नसबी रिश्ते, माँ बाप दुनिया में नेमत हैं, माँ बाप ये भी नेमत, ससुराली रिश्ते, सास ससुर नेमत है। ये औरत को भी समझना चाहिए, मर्द को भी समझना चाहिए। कुरान ने दोनों को क्या कहा, नेमत की जगह पर जिक्र किया। लिहाजा माएँ बहनें अपने सास ससुर की भी कदर किया करें, मर्द हजरात अपने सास ससुर की कदर किया करें, औरत अपने सास ससुर की कदर करे इस नज़रिए से कि ये अल्लाह की नेमत है, इस नज़रिए से कि ये मेरे शोहर के माँ बाप हैं, और मर्द इस नज़रिए से कदर करे कि अल्लाह ने इनके ज़रिए से मेरे घर को मुकम्मल किया है, अल्लाह ने इसके ज़रिए से मेरे घर में मेरा ईमान मुकम्मल किया है, और ये मेरी बीवी के माँ बाप हैं, मेरी बीवी के माँ बाप हैं। बहुत सारी शिकायतें आती हैं, इतनी गालियाँ देते हैं जालिम, इतनी गालियाँ देते हैं सास ससुर के सालों को, भाई क्या है, जुल्म है, ये ज़्यादती है। क्यों गालियाँ देते हो उनको, क्यों बुरा भला कहते हो बीवी के सामने, उसके बाप को बुरा भला कहो, फिर अगर वो जवाब दे दिए तो फिर लड़ाई, तूने क्यों जवाब दिया, अरे तो तूने छेड़ा क्यों है। गलत है ना कि हाँ, किसी की इज्जत नफ्स है, उसकी माँ कैसी कैसी हो, काली है, कलोटी है, जैसी है उसकी माँ है, उसका बाप जैसा है, भीख मांगने वाला है, जो कुछ भी है उसका बाप है। इज्जत नफ्स, हर इंसान की इज्जत नफ्स होती है, एक जानवर की इज्जत नफ्स है, एक छोटे मासूम बच्चे की इज्जत नफ्स है, इज्जत नफ्स, इज्जत नफ्स है, क्यों मजरूह करते हो। तो किसी के माँ बाप को बुरा भला न कहा करो, ना औरत अपने शोहर को माँ बाप का ताना दे, और ना शोहर अपनी बीवी को उनके माँ बाप का ताना दे, तुम्हारा बाप ऐसा है, तुम्हारी माँ ऐसी है, ये ऐसा है, वैसा है, ये गलत बात है। हराम कामों का इर्तिकाब कर रहा है, हराम कामों का इर्तिकाब कर रही है, इस तरह से तंज करना, नसब में तंज करना, आपने फरमाया ये तो जाहिलियत है, नसब में तंज करना, फख्र करना नसब में, ये तो जाहिलियत है। पढ़े लिखे जाहिल बनते हैं आजकल, तो इसलिए अल्लाह पाक ने इसको नेमत शुमार फरमाया है। वहू अल्लज़ी खलक़ मिनल माई बशरन, अल्लाह तबारक तआला ने इंसान को बनाया है, किससे, खलक़ मिनल माई बशरन, इंसान को बनाया पानी से, पानी से इसकी तफसील आ चुकी, फजअलहु नसबन व सहरा, और उसके नसबी रिश्तों को कायम फरमाया, व सहरन ससुराली रिश्तों को कायम फरमाया, व कान रब्बुका क़दीरा, और तेरा परवरदिगार खूब कुदरत वाला है। वयअबुदून मिन दूनिल्लाह, फिर ये अल्लाह को छोड़कर, इतने सारे दलाइल के बाद ये अल्लाह के सिवा को छोड़कर, अल्लाह के सिवा को पूछते हैं, मा ला यनफअहुम, जो उनको नफ़ा नहीं देते, वला यदुरहुम, और इनको ज़र्र भी नहीं देते, वकानल काफिरु अला रब्बिही ज़हीरा, और अल्लाह तबारक तआला अपने काफिरों पर खूब ग़लबा रखने वाला है। वमा अरसलनाका इल्ला मुबश्शिरन व नज़ीरा, और नहीं पैदा किया आपको, नहीं भेजा मगर खुशखबरियाँ सुनाने वाला और डर सुनाने वाला। कुल मा असअलुकुम, आप फरमा दीजिए, मैं तुमसे किसी अजर का मुतालबा नहीं करता, इल्ला मन सबीला, मेरा एक ही मुतालबा है, जो आदमी अपने परवरदिगार के पास ठिकाना बना लो भाई, ठिकाना बना लो, वह तवक्कल अलल हय्यिल लज़ी ला यमूत, जब गम हो, हुज़्न हो, परेशानी हो, खौफ हो, डर हो, इस आयत को याद किया करो, इस आयत को, कैसे, वह तवक्कल अलल हय्यिल लज़ी ला यमूत, उस पाक परवरदिगार पर एतमाद कर, भरोसा कर, अल्लज़ी ला यमूत, जो मरेगा नहीं, जिस पर मौत नहीं आती। और इज़ाला गम का हल बताऊं क्या है, वसब्बिह बिहम्दी, और उसकी हम्द की तस्बीह कर, सुभान अल्लाह। तो भाई जब गम हो ना कोई भी, तो ये सोचा करो, ये कहा करो, मैं उस ज़ात पर भरोसा करता हूँ जो ज़िंदा है और जिस पर मौत तारी नहीं होती। फिर सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही, सुबहान अल्लाह अज़ीम पढ़ा करो, वकफ़ा बिही बिदुनुबि इबादिही खबीरं बसीरा, और काफ़ी है तेरा परवरदिगार अपने बंदों के गुनाहों पर बाखबर। अल्लज़ी खलक़ अस्समावाति वल अर्ध, और वो ज़ात जिसने पैदा किया आसमानों को और ज़मीनों को और जो कुछ इसमें है, फ़ी सित्तति अय्याम, कितने दिनों में, 6 दिनों की मकदार में, ثم استوى على العرش, फिर वो मुस्तवी हुआ अर्श पर, इसकी तफसील आ चुकी पीछे। अर रहमान फसअल बिही खबीरा, वो रहमान है, रहमान है, अरे किसी जानने वाले से पूछ ले रहमान का तारुफ अगर समझ में ना आए तो। वइदा क़ील लहुम उसजुदु लिर्रहमान, और जब इनसे कहा जाता है सजदा करो रहमान के सामने, क़ालू,
उमर रहमान, रहमान क्या होता है? आज से पहले तो ये अल्लाह अल्लाह कहता था कि अल्लाह को सजदा करो, अल्लाह को सजदा करो, आज बात आई है कि रहमान को सजदा करो। तो इसकी इसका एक तफसीली जवाब पीछे भी आ चुका है, याद है, قل ادعوا الله او ادعوا الرحمن ايما تدعوا فله الاسماء الحسنى, سورہ بنی اسرائیل کے آخر میں کہو اللہ کا نام, چاہے اللہ کو پکارو یا رحمان کہہ کر پکارو, اس کے بہت سارے نام ہیں. تو جب ان سے کہا جاتا ہے کہ بھئی رحمان کے سامنے سجدہ کرو تو یہ استہزاء کرتے ہیں. رحمان کیا ہوتا ہے؟ رحمان کہتے تھے ہم تو نہیں جانتے, ایک رحمان ہمیں پتہ ہے. یمامہ میں مسلمہ کذاب نے اپنا لقب رحمان رکھا ہوا تھا, वो कहता था मैं भी रहमान हूं. तो मुशरिकीन इस तरह के बेहुदा बातें करते थे. अनसजुदु लिमा तअमुरुना वज़ादहुम नुफूरा, अनसजुदु लिमा तअमुरुना, आपस में कहते क्या हम सजदा करेंगे जिसका ये हमें हुक्म देता है, जिसका तू हमें हुक्म देता है हम सजदा करेंगे? नहीं करेंगे. वमा ज़ादहुम इल्ला नुफूरा, और इस कुरान के उतरने ने या सजदे के हुक्म ने उनकी नफूर को और उनके भागने को और उनकी नफरत को और बढ़ा दिया. सजदा, मैं ये पहले भी आपको कई बार ये बात अर्ज कर चुका हूँ, जहाँ पर बात आती है ना कि फी कुलूबे मरज, उनके दिलों में मरज थी और अल्लाह ने उनकी मरज को और बढ़ा दिया. वो मरज की बीमारी का बढ़ने का मतलब यही होता है. याद है अर्ज किया था कि एक आदमी पहले से बीमार चल रहा है, तो जैसे जैसे आप उसको दवा दे रहे हैं वो दवा उसकी और बीमारी का सबब बन रही है. इसी तरह से यहाँ पर भी यही कैफियत है, फितरत जब ख़राब हो गई है तो अब जो हुक्म आप देंगे मुखालफत में और आगे बढ़ेंगे, अगला हुक्म आएगा फिर मुखालफत में आगे बढ़ेंगे. तो हर नया हुक्म उनकी मुखालफत को और बढ़ाता है, नफ़रत को और बढ़ाता है. तो यहाँ सजदा वाजिब है, इस सजदे का अहतमाम फरमाया करें. और जो बराह रास्त सुन रहे हैं उन पर भी सजदा होता है, रिकॉर्डिंग की सुनने पर सजदा नहीं आता, बराह रास्त जो सुन रहा होता है उस पर भी सजदा आता है. तो सजदा कुरान मजीद की आयात पर जो आता है, अर्ज़ किया था तफसील से, दो जगहों पर सजदा करना होता है, जहाँ किसी गुज़िश्ता उम्मत को हुक्म आया और नेक सुलहा को हुक्म आया या उन्होंने सजदा किया तो उनकी इत्तबा में हमें भी सजदे का हुक्म होता है, या जहाँ किसी कौम को सजदे का हुक्म दिया कि सजदा करो और उन्होंने न किया तो हमें हुक्म होता है कि तुम सजदा करो. وآخر دعوانا نہیں اس پہ نہیں ہوگا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء المرسلین وعلى آله اجمعین. اللهم لك الحمد والشكر, اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام. اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ارحمنا بالقران العظيم واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا بما نسينا وعلمنا بما جهلنا وارزقنا تلاوته انا الليل واطراف النهار واجعله لنا حجه يا رب العالمين. اللهم اريس مجلس کو قبول فرما, ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما, ہم سب کی کوتاہیوں کو معاف فرما. اے اللہ تمام کے دلوں میں اپنے قرآن کے نور کو پیدا فرما, ہمارے گھروں میں پیدا فرما. اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما, بری موت سے برے خاتمے سے ہماری حفاظت فرما, ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما, حاجت مندوں کی حاجات کو پورا فرما, مقروضوں کے قرضوں کو ادا فرما. اے اللہ تو ہم سب سے راضی ہو جا, ہماری اس مجلس کو قبول فرما, بزرگ حضرات جو تشریف لائے, مائیں بہنیں آئی ہیں, سب کا آنا قبول فرما, ایک ایک قدم پر اے اللہ نیکی نصیب فرما. اے اللہ یہاں سے بیٹھ کر جنہوں نے سنا ان کا سننا بھی قبول فرما, جنہوں نے جہاں جہاں سنا ان سب کا سننا اے اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے اللہ اخلاص سے مالا مال فرما, ریاکاری سے حفاظت فرما. اے ارحم الراحمین, اے اللہ قرآن مجید کی نشر و اشاعت کے لیے ہمیں اپنی جانی مالی ہر طرح کی خدمات پیش کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ قیامت کے دن کہیں ایسا نہ ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے خلاف اللہ کے دربار میں دعویٰ دائر فرمائیں. اے اللہ اس وقت کی ذلت و رسوائی سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہماری جانوں کو, مالوں کو, ہمارا سب کچھ اے اللہ اپنے دین کے لیے قبول فرما. اے اللہ ہمارے اس کام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے اللہ جگہ کی وسعت نصیب فرما. اے اللہ اپنے فضل سے, اے اللہ اپنے کرم سے, اے اللہ جو ہماری مدرسے کی ضروریات ہیں غیب کے خزانوں سے پوری فرما. اے اللہ غیب کے خزانوں سے تمہاری ضروریات کو پورا فرما. اے اللہ ہر طرح کی ضروریات کو پورا فرما, جن جن لوگوں کی جو ضروریات ہیں اپنے فضل سے اپنے کرم سے پوری فرما. اے اللہ ہمیں اس قرآن مجید کو اے اللہ پوری دنیا میں عام کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ذریعے کے طور پر ہم سب کو قبول فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق محمد.